Hello everyone. How's everyone feeling? A very good afternoon to everyone gathered here and to all of you watching us live. My name is Shweta and I'm a VP at Un Academy, and it is my absolute pleasure to welcome you all to Un Academy RM 2024. Aaj ka din yahan pe maujood hamare sare Un Academy learners or toppers aur lakho learners jo hame live dekh rahe hain unke naam hai. You are the reason we do what we do, and your success is our biggest motivator. Un Academy's mission has always been to ensure that every learner has access to the best quality of education. And I'm extremely proud to host so many of Un Academy's toppers and their parents in the audience here today. Main umeed karti hoon ki aaj ke event mein aapko dher sara inspiration aur dher sara motivation mile. Please have a wonderful afternoon ahead and enjoy every moment of this event. Let's crack it. खुद की खोज में निकल तो किस लिए हताश है तू, चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। टुकड़ों में बिखरा अंधेरा चमका सितारा जो तेरा अंबर पे आता दस्तखत कर दे, तू अब तलटा अधूरा होने ही वाला है पूरा, हद से गुजर जा तू हद कर दे।
Hello, hello, hello. And welcome to Unacademy Aarambh 2024. Chaliye karte hain Aarambh 2024 ka shubh aarambh. The biggest event for JEE and NEET. Aap logo ko lag raha hoga ki why am I hosting this event for Unacademy? Well, who else, girls and boys, ladies and gentlemen, because both Unacademy and I are known for releasing, well, the best student of the year. Students ki life mein bhi kabhi khushi, kabhi gham hota hai. To dosto, friends, aaiye apne apne naye notebooks nikal lo. Are you ready? I'm just kidding, because yaha main thodi bolne wala hu to open your notebooks. I will only ask you to take out your notebooks jab tumko apni crush ko love letter likhna ho. Because as you know, pyar dosti hai yaar. So, to Newton ka aashirwad lekar shuru karte hain. Are you ready? All right, I'm so excited for this energy. You guys are amazing. Keep that energy through the show. बहुत सारे स्पेशल गेस्ट आने वाले हैं, सरप्राइजेस आने हैं, टॉपर्स आने वाले हैं. सो मेनी पीपल आर कमिंग. इट्स गोना लुक लाइक अ परफेक्ट क्लाइमैक्स ऑफ माय फिल्म. सो आर यू रेडी टू स्टार्ट? ऑलराइट, वंडरफुल. फिल्म में सबसे पहले क्या होता है? दैट्स आफ्टर द नो स्मोकिंग एड, हीरो की एंट्री. अब और कोई होता तो हम नॉर्मली बुला लेते कि प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर, लेकिन यार इट्स मी ऑन स्टेज. मेरे हीरो की एंट्री थोड़ी सॉलिड, थोड़ी फिल्मी होना चाहिए, राइट? ऑलराइट, सो टॉकिंग अबाउट हीरोज, हमारे हीरोज कहाँ हैं? तेरा ध्यान किधर है हीरो? इधर है. ऑलराइट, वेरी सून वी आर गोना हैव द हीरो राइट इमर्ज, प्रकट होने वाले हैं. एंड यू हैव टू गिव देम ऑल अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. आर यू रेडी फॉर आवर मैसिव हीरो एंट्री? ऑलराइट, वी ऑल नो जब कभी खुशी कभी गम में चॉपर में शाहरुख खान प्रकट हुए थे, ऐसे ही एक हीरो प्रकट होने जा रहे हैं. एंड ही इज गोना कीप द एनर्जी एंड स्टारडम थंपिंग हियर. सो गेट रेडी, it's gonna happen as we speak. You have to keep the energy loud and clear. There he is. Kartik Aaryan in the house, ladies and gentlemen. Give it up for them and all our heroes and him. वो आ रहे हैं रेडी एज वी स्पीक. ये लाइव है, हमारा शो लाइव है. तो एज यू नो कि हर चीज लाइव टाइम में हो रहा है. कार्तिक भी अपनी एंट्री के लिए तैयार है इन हिज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक बाइक. लेट्स कीप द एनर्जी गोइंग. कार्तिक इज गोना बी इन द हाउस वेरी वेरी सून. कीप दैट एनर्जी गोइंग. यस, गिव इट अप, कम ऑन, कम ऑन, अप द एनर्जी गाइस, लेट्स डू इट. Fine shorty in my world, the number one hobby. Everywhere she make him go crazy. Par kill karna uski hobby. Gentlemen, boys and girls, give it up. We have Kartik Aaryan in the house. Look at them. Ye hui na entry, superstar hero wali entry. To aane dete hain aur aa chuke hain hamare superstars. Aur saath unke saath aaye hain toppers.
Are you ready to see the madness that's going to unravel on stage? Keep the energy going, boys and girls, ladies and gentlemen in the house. Karthik, you excited? Very excited. I think ye work kar raha hai. Ha, kar raha. Ha. Thank you, Karan. I think बहुत ज़्यादा excitement है यहाँ पे और बहुत ज़्यादा toppers हैं यहाँ पे हमारे बीच तो उनके साथ यहाँ पे आके बहुत मज़ा आ रहा है तो बाहर पे भी बाहर सब जब से entry ली थी तब से इतनी ज़्यादा energy थी अब मैं बस सर यही बोलना चाहूँगा कि जो धासु entry हुई है उसके बाद आप क्या चाहते हैं आप चाहते हैं कि मैं कुछ बोलू सबके बारे में बिल्कुल मैं चाहूंगा कि ये धासु एंट्री जो आपने ली है यहां आप आ चुके हैं आप सबसे क्या कहना चाहेंगे क्या हुई फीलिंग यहां आके व्हाट इज गोइंग थ्रू योर ज़हन राइट नाउ करण बस आपके जैसा डायरेक्टर हो तो फिर एंट्री तो बड़ी बनती है आई एम सो वेरी हैप्पी सो हैप्पी टू बी हियर एट अन अकेडमी आरम 2024 विद ऑल ऑफ यू थैंक यू आप सबका जिन्होंने इतने प्यार से स्वागत किया मेरा बट आज के रियल हीरोज अन अकेडमीज के टॉपर्स हैं और आप सभी लर्नर्स जो हमें देख रहे हैं दिस इज फॉर ईच वन ऑफ यू ऑल मैं चाहता हूं कि आप सब एक बार और अपने लिए चेयर करें मैं बोलूंगा लेट्स आप बोलेंगे क्रैक इट रेडी लेट्स यस ये तो हाइप हो गया सर अब आप बताइए आगे करना क्या है अभी बताता हूं वो कुल्लू को तो बुला लूं कुल्लू कहां है अरे उसके बिना बड़े नखरे हैं तालियों के बिना वो आता ही नहीं ओ अच्छा मैंने सोचा आ गया अच्छा नहीं, ये कुल्लू नहीं। थोड़ी तालियां बजा दो तब आ जाएगा गिव इट अप कुल्लू आ गया मैं आ गया दोस्तों व्हाट्स अप एवरीबॉडी सही है शॉट सब सही चल रहा है ज्यादा चिल्ला दिया मैंने नहीं ज्यादा नहीं चिल्लाए उनको बहुत और चिल्लाए आपके लिए हाँ एक बार चीयर करो तुम लोग क्या कर रहे हो यार गाइस कैन आई हियर यू गाइस एक बार पीछे वाले अरे लेकिन वन मिनट वो बहुत अच्छा हो गया कुल्लू पीछे वाले आगे वाले सब हो गया जी लेकिन वो सब तो ठीक है पर आप लोग क्या कर रहे हो यहाँ आपको तो थोड़ा बाद में आता था ना नहीं, जल्दी नहीं। आ गए आप ये बहुत ये अनअकैडमी के एजुकेटर्स हैं ये हमारे इन्फ्लुएंसर्स हैं और बहुत बढ़िया अनाउंसमेंट लेके आए हैं यहाँ पे हाँ क्या बताएंगे अरे कुल्लू आए हैं टॉपर्स आए हैं सब कुछ आए हैं माहौल नहीं बना आप लोग ज्यादा चिल्ला क्यों नहीं रहे वो सब ठीक हाँ लाओ ट्रिगर भाई क्या बोलोगे आ जाओ कुल्लू भैया से अकेले नहीं होगा इसलिए आए हम भाई जल्दी से अनाउंसमेंट कर दो इसके पीछे क्या है मेरे को देखने का जल्दी कर दो जो भी है ऑलराइट ओके सो एजुकेटर्स का सेगमेंट तो बाद में है आप शो अप हो चुके हैं तो हम तो आप मेहमान नवाजी में हम मानते हैं तो वी रियली कांट डू एनीथिंग कि आप ये वहां आ चुके हो लेकिन आप यहां कोई अनाउंसमेंट करने आए थे आपका अनाउंसमेंट कौन करने वाला भाई हाँ हो गया अच्छा देखिए अभी बहुत कुछ धांसु होने जा रहा है और आप अभी हमें बताइए क्या हो रहा है मैं बताता हूँ हम लोग यहाँ पे आए क्यों हैं कार्तिक भाई हीरो हैं आप डायरेक्टर हो तो थोड़ी आई कैंडी होनी चाहिए इसलिए मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ ठीक है और मैं इन सबको लेके आया हूँ क्योंकि ये लोग करने वाले हैं शानदार वाली अनाउंसमेंट कार्तिक भाई आप आ जाओ पूछो बात करो कैसी अनाउंसमेंट है आप यहाँ आ ही गए हो तो एक बात बताओ मैंने सुना है कि अन अकेडमी के कोर्सेज बड़े महंगे हैं अरे मोहित सर आप आइए अरे आप जब महंगाई की हम पूछ ही रहे हैं तो आप ही आके बताएंगे ना बहुत महंगे हैं या नहीं है अरे सर यही बात बोल बोल करके ना बहुत सारे लोगों ने अपनी कंपनियां बना ली है ओहो वाह और कुछ कंपनियां बिगाड़ भी दी हैं लेकिन उनका नाम हम नहीं ले सकते आइए परवेश जी क्या कहना चाहेंगे आप कार्तिक जी अनअकैडमी का मिशन है इंडिया के कोने कोने में एजुकेशन पहुंचाना और ये हम करके दिखाएंगे क्या बात यस यस और मैम और इसीलिए हम यहाँ लेकर आए हैं अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन का सबसे बड़ा रिवील वैसे तो आप सबको पता होगा प्लस क्या होता है लेकिन प्लस एक ऐसा सब्सक्रिप्शन है जहां पर आपको मिलेगा अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के सारे बैचेस का लाइव एंड रिकॉर्डेड एक्सेस
Top classes by top educators, All India Test Series, 25,000 plus practice questions, और तो और 24/7 doubt solving भी. So ma'am, sir, and you of course, क्या कहते हो पहला reveal किया जाए? बिल्कुल sir. So Unacademy का subscription for JEE and NEET, जिसमें ये सब मिलता है आपको at the cost of 40,000, 40,000 रुपए for the entire year. अब ये सब आपको मिलने वाला है. हटा दूं? हटा दूं? श्योर? पक्का? खींच लो यार. मेक सम नॉइज एवरीबॉडी. क्या कहते हो? एक बार सुन लो. 4999. और वो जो गिरा वो क्या था? 14,900. देखिए, ये बिलीव मत कीजिए, ये 14,000 था. तो 14999, राइट? ये 4,999 रुपए. मैंने सोचा एल गिर गया, वो एल पता नहीं क्या था. मैंने ऐसे किक नहीं मारी. वैसे जैसे ये हल्के में ले रहे हैं ना, जेई और नीट की प्रिपरेशन को हल्के में नहीं लेना. और जब बात आईआईटी को क्रैक करने की आती है, नीट को क्रैक करने की आती है, लेट मी टेल यू, अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन इज द की टू क्रैक इट. क्या कहते हो? ओ माय गॉड, रियली इतना बड़ा धमाका. अब तक अनअकैडमी अपने कंटेंट में तो बेस्ट रहा ही है, लेकिन अब हमारी प्राइसिंग भी अनबीटेबल हो चुकी है. तो अगर आप नीट या जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको यहाँ सब कुछ मिलेगा सिर्फ 4999 में. यार मुझे ये 499 वाला तुम लोगों ने नहीं बताया था. 499 बहुत ही बड़ा सरप्राइज है यार. क्या बात है, वाह, ये तो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है. आप लोगों ने इतनी बड़ी अनाउंसमेंट की है और इतनी जल्दी कर दी. पूरा इवेंट कैसे हो गया यार अब? अरे अभी तो शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है. क्या बात है, वाह, हो जाए भाई, तालियां हो जाए एक बार. नाइस, थैंक यू सो मच सीप मैम, थैंक यू सो मच अरविंद सर, थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच, यू गाइस आर अमेजिंग, थैंक यू. ये जो रिवील किया है कमाल का किया है, वाओ गाइस, आई थिंक द एक्साइटमेंट हैज जस्ट हिट द रूफ. और इसे और एक्साइटिंग बनाने के लिए आई लाइक टू इनवाइट सम इमेंसली प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज. दे हैव बीन अ कांस्टेंट सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन फॉर ऑल द स्टूडेंट्स कमिंग अलॉन्ग स्टेज विद अनअकैडमी लीडरशिप. Can we please have a huge round of applause for Anupam Mittal and the legendary Sania Mirza. I would also like to invite along with them, if you allow me, I will announce those names, Unacademy co-founders Roman Saini and Sumit Jain with us. Okay, please give it up for everyone here. आप कुछ कहना चाहेंगे before I ask you questions? कुछ कहना चाहेंगे to our wonderful, enthusiastic audience? Is it on? Hey guys, what's up? How is it going? I'm very excited about today's event. So we have a lot of like Karan, like please take over. Let's get started. Sania, all beautiful girls must stand next to Karthik. इसलिए मैं आपको यहाँ, and I'm just like a kebab में हड्डी. तो Sania Mirza, ladies and gentlemen, give it up, boys and girls, look at her. All right, Sania, how excited are you to meet all the students? Firstly, what would you like to say with all the young dreamers watching this right now as we speak live? My gosh, thank you so much. I'm so excited to be here. This is the future of our country, and I'm so excited to be somewhat a little part of it. And I hope that you guys are going to get really, really successful. I want to congratulate everybody
out here today, and thank you very much for having me. Well, we couldn't help it. The ball had to be in our court. Give it up for Sania Mirza, and I'm going to go to our co-founders, bright, energetic, enthusiastic, and so, so, so visionary in every way. Roman and Sumit, we'd love to hear from you as co-founders. What message would you like to share with everyone watching this live as we speak? Thank you, Karan. So, education किसी भी caste, creed, gender के basis पे differentiate नहीं करती है. एक सही education केवल आप ही का नहीं, आपके पूरे परिवार का, समाज का, पूरे देश का भविष्य बदल सकती है. JEE, NEET, UG दुनिया के कुछ सबसे tough एग्जामों में से एक है. हर साल 35 लाख लोग इस एग्जाम को लिखते हैं. इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए बहुत कड़ी मेहनत लगती है. आप लोग इस मेहनत में कोई कमी मत छोड़िएगा और हम भी नहीं छोड़ेंगे. तो आइए आज साथ में तैयारी करते हैं. लेट्स क्रैक इट, लेट्स क्रैक इट. मैं कुछ अपने IIT की जर्नी की एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहता हूँ. 23 साल हो गए और मुझे लगता है कि आप लोग रिलेट कर पाएंगे और सीख भी पाएंगे. सो 12th में मेरी रैंक आई थी JEE के अंदर 25,000, मतलब सिलेक्शन नहीं हुआ था. आई वॉज डीमोटिवेटेड. आई वुड हैव गॉट अ लोकल कॉलेज, बट फिर मुझे लगा कि यार बाद में ये ना लगे कि शायद आई वुड हैव क्रैक्ड इट. एंड माई एल्डर ब्रदर टोल्ड मी दैट लाइफ ऑफ फेलियर इज मच मच बेटर देन लाइफ ऑफ रिग्रेट्स. तो मैंने एक साल जमकर तैयारी करी, बिल्कुल फुल. एंड देन आई गॉट 340 रैंक इन JEE. That one year of preparation changed my life forever. आप लोगों की भी लाइफ बदल सकती है बच्चों. आपको बस क्या करना है, कड़ी मेहनत करनी है बस. Can you promise me that you will not let anything come in between you and your preparation? Give your best, leave the rest. और preparation के time पर मैंने अपनी table के ऊपर 4 लाइनें लगाई थी 22 साल पहले. वो मेरे लिए source of motivation थी. मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को बताएं, सुनाऊँ मैं लाइनें. वो मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती हैं. मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती हैं. स्वप्न के पर्दे निगाहों से हटाती हैं. हौसला मत हार, गिर के मुसाफिर, ठोकरें इंसान को चलना सिखाती हैं. थैंक यू गाइज. ओह, गिव इट अप. इतनी मोटिवेशनल लेक्चर के बाद हम सारे मोटिवेट हो चुके हैं. व्हाट वुड यू लाइक टू ऐड टू दिस सर? 10th क्लास तक मैंने लाइफ में कभी पढ़ाई नहीं करी थी. बहुत ही अब एवरेज स्टूडेंट था. बोर्ड में 85% मार्क्स आए. काफ़ी लेजी चिल टाइप लाइफ थी. टेकन 3 खेलते थे, वीडियो गेम, क्रिकेट में पूरा दिन निकल जाता था. बट जब मैं 11th में गया तो रियलाइज़ हो गया कि अगर लाइफ में कुछ भी अचीव करना होगा तो लेजीनेस को त्यागना होगा. तो मैंने एक संस्कृत में पढ़ा था कि आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु नास्ति उद्यम समो बंधु कृत्वा यम नाव सिद्धति. इसका मतलब होता है कि जो लेजीनेस है वो आपका सबसे बड़ा एनिमी है, सबसे बड़ा शत्रु है. और जो परिश्रम है, जो हार्डवर्क है, उसको करके कोई कभी दुखी नहीं रह सकता. तो आप हमेशा मेहनत करते रहिए और इस दोस्त को कभी छोड़िए मत. अगर मैंने एम्स दिल्ली से पढ़ाई करी, फिर IAS बना. वहाँ पे मैं हज़ारों IAS ऑफिसर से इंटरेक्ट किया, हज़ारों टॉप इंडिया के माइंड से इंटरेक्ट किया. उसमें जो मेरे को एक बात रियलाइज़ हुई वो ये है कि ये जो अवसर मिलता है वो रेयर होता है. और इन एग्ज़ाम्स का जो पर्पज़ होता है, नीट का, JEE का, UPSC का, वो बस ये चाहता है कि जो नॉन सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, जो पढ़ना नहीं चाहते, जो मतलब टाइम पास कर रहे हैं, उनको अलग कर दें. क्योंकि जब आप एग्ज़ाम क्रैक करोगे, जब आप एक्चुअली मेडिकल कॉलेज में जाओगे, इंजीनियरिंग कॉलेज में जाओगे, तो वहाँ जो आपको क्वालिटीज़ लगेंगी एक अच्छा इंजीनियर बनने में, अच्छा डॉक्टर बनने में, वही ये एग्ज़ाम टेस्ट करता है. तो भले ही आप कंप्लीट बिगनर हो या अपनी जर्नी के बीच में हो या फाइनल स्टेजेस में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. फर्क पड़ता है कि आप में जज्बा है कि नहीं. अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो तो आप एक सीरियस प्लेटफॉर्म डिजर्व करते हो और वो है अनअकैडमी. इंडिया के दो टफेस्ट एग्जाम UPSC और नीट क्रैक करके मैं एक बात दावे से कह सकता हूँ कि प्रैक्टिस इज एवरीथिंग. और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे यू विल गेट एम्पल अपॉर्चुनिटीज फॉर द सेम. जैसा कहते हैं, करत करत अभ्यास ही जड़मत हो सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर पड़त निशान. तो अगर एक मूर्ख आदमी भी पढ़ के अगर एक सयाना और एक सम्मानित इंसान बन सकता है, और एक तो और जिस तरीके से रस्सी घिस घिस के पत्थर पे भी निशान छोड़ देती है, तो कीप प्रैक्टिसिंग, कीप स्टडिंग, कीप क्रैकिंग इट एवरी सिंगल डे विद एन एकेडमी. लेट्स वाओ, माय गॉड,
मैं नहीं जानता, लेकिन मेरा वोट आपको ही जाता है। वोटिंग का ही मौसम है तो ये तो कहना बनता है। थैंक यू। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू प्लीज इलस्ट्रियस लेडीज एंड जेंटलमैन टू प्लीज कम टुगेदर टू लाइट द लैंप टू इनॉग्रेट अन अकेडमी आरंभ 2024। प्लीज लेट्स प्रोसीड टुवर्ड्स द ऑस्पिशियस लैंप। आइए प्लीज सर। नो काम सर, लक्ष्मी जाएगी ना। आइए आइए, आप हम दोनों हाथ पकड़ के गिरे रहे। आइए कम ना। हेलो, ऑलराइट ऑलराइट, अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, वी हैव ऑफिशियली इनॉग्रेटेड आरम 2024। और अब यस, थैंक यू, और अब द मोमेंट वी हैव ऑल बीन वेटिंग फॉर। Let's welcome on stage the stars of today, the Un Academy toppers. Give them a huge, huge round of applause. Inka to rola hona chahiye bhai, oye give it up. Congratulations to all the Un Academy toppers. यार मुझे लगता है इस बात पे एक सेल्फी तो बनता है। हाँ बिल्कुल बनता है, लेकिन उस सेल्फी को लेने के लिए इतना बड़ा ये मंच है और इतने इनक्रेडिबल हमारे टॉपर्स हैं। आई थिंक कुल्लू जो है ना वो हमारी मदद कर सकते हैं। अरे मैं मदद करने की आया हूँ, ये लो कार्तिक भाई आगे जाओ आप। थैंक यू, सब आने चाहिए, आ जाओ। ऑस्कर्स के बाद ये नेक्स्ट वायरल सेल्फी होगा। अब तुम लोग आगे मत आओ, ये वाइडेस्ट है, जैसे और दूर जाएगा। ओहो हो, आ गया आ गया, सब आ रहे हैं इसमें। ये आ गए आ गए, नाइस। ऑलराइट, एक्सक्यूज मी। All right, oh my God, thank you so much, thank you. You guys firstly are incredible. Give them one more round of applause, guys, they deserve all your love. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Come on, come, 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 come. We will see you soon. Thank you, my dear. Thank you, much love, God bless. All right, we'd love to thank you all for being on stage. Thank you so much, Sanya. Thank you, we're going to see you again, we know that. And we will soon interact with you, but we would love for you to take your seat at the moment. But Karthik, I would love for you to stay back. Thank you so much for doing the honors. Ji. Karthik, main tumse koi bahut hi interesting sawal puchna chahunga. Tumne bhi engineering kari hai. Ji. Aur yahan pe bahut sare students hai jo engineering karne wale hain. Ji. To kya tips dena chahenge aap? सर मैंने जैसे इंजीनियरिंग करी है, ये लोग मुझे फॉलो ना करें तो बेहतर होगा। अरे अच्छा, तुम इतने लंबे लंबे मोनोलॉग्स देते रहते हो, तो इतना लंबा आंसर याद करने के लिए टिप्स दे दो कोई भैया। सर वो मैं तो दे दूंगा, लेकिन लंबे आंसर्स का ये लोग करेंगे क्या? जेई और नीट में तो MCQs आते हैं। सर रट्टे का यहाँ कोई काम ही नहीं होगा, क्वेश्चन समझना पड़ेगा। तुम सारे क्वेश्चंस ऐसे डॉज कर रहे हो, ये नहीं सिखा सकते, वो नहीं सिखा सकते, ये नहीं कह सकते, वो नहीं कह सकते। तुम तो हीरो हो, सुपरस्टार हो कार्तिक, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है यार? सर मैं सब कर सकता हूं लेकिन स्क्रीन पे, वाह, ये लोग पढ़ाई के मामले में ये हीरो है, ये हीरो है, आप सब हीरो हैं। सुना जो कार्तिक आर्य ने कहा, यू आर द ट्रू बोनाफाइड हीरोज ऑफ द मोमेंट ऑफ द डे ऑफ एवरी ईयर। अरे तुम भी तो स्टूडेंट रहे हो कार्तिक, तो टिप्स देने में क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम, ओ गॉड,
मैं डर गया अभी। प्रॉब्लम ये है कि मैं स्टूडेंट हूँ, और क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि मैं चाहता हूँ कि मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो, लेकिन अगर मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो तो ये समाज की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। टेंथ में दाढ़ी आने से पहले सवाल आ जाता है कि आगे का क्या सोचा है। अरे मैंने अभी का नहीं सोचा तो आगे का कैसे सोचूंगा? PCM लेना है या PCB? अरे मेरे दिमाग की MCB गिर गई है यार, थोड़ा सोचने तो दो। एक तो टेंथ की साइंस में अच्छे मार्क्स आने पर बंदा PCM ले लेता है, लेकिन टेंथ की साइंस के बाद 11th की फिजिक्स में वो हाल होता है जैसे प्लास्टिक की बॉल से छत पे क्रिकेट खेलने वाले को ब्रेटली के सामने भेज दिया हो। सुबह उठो तो MCQ, दोपहर तो MCQ, शाम हो तो MCQ, अरे मेरे दिमाग की MCQ हो गई है। और मुझे तो अब सपने में भी चार ऑप्शन आते हैं भाई। रोटेशनल मोशन पढ़ते पढ़ते मेरा दिमाग की सेंटर की मास, सेंटर ऑफ मास कौन फाइंड आउट करेगा? ऊपर से दोस्त पूरे टाइम बोलते हैं भाई IIT जाकर हमको भूल तो नहीं जाएगा, अबे मुझे मुंबई लैंड होने तो दे, इंस्टाग्राम व्हाट्सएप पर तो छोड़, तुझे UPI से भी ब्लॉक कर दूंगा। दिमाग खराब कर रखा है मेरा, टिप्स दे दो, टिप्स दे दो। ये माई गॉड कार्तिक, तुम तो शंकर महादेवन के ब्रेथलेस निकले। ये पूरा एक ही सांस लिए बिना तुमने कैसे कह दिया? गिव इट अप फॉर द किंग ऑफ मोनोलॉग्स, लेडीज एंड जेंटलमैन। वाह, अरे भैया मैंने तो टिप्स मांगे थे तो मुझे पूरा का पूरा किताब मिल गया यहाँ। कार्तिक तुम ना, तुम सन ऑफ ग्वालियर है ये हम सब जानते हैं, तुम ग्वालियर शहर से हो, एंड नाउ यू आर द वन ऑफ द बिगेस्ट स्टार्स ऑफ द कंट्री। What a journey, what an amazing, amazing ride you've had. What message, Karthik, would you want to give to your own 18-year-old self? I think, kuch bhi problem ho, to An Academy join kar lena. Solve ho jayega. Sabse bada tip ye hai, koi bhi problem life mein, koi bhi aapke life mein baadha ho, obstacle ho, to An Academy ke paas aap sabke answers hain. What an answer, bang on, we love it. What has been the one, Karthik, the one motivating factor or motto which has kept you going through these years? Kyunki aapne bhi apni zindagi ki safar jo hai wo apne struggle se shuru ki aur aaj aap superstardom ke takht pe baithe ho, to aap kya kehna chahenge? I think keep dreaming big and never give up. Yehi motto raha hai hamesha mera. Jitna kaam khud ke upar karte raho, bas kabhi thakna nahi usse. और पेशेंस रखना, ये सारी चार चीज़ें हैं जो मैंने हमेशा फॉलो की हैं। एंड आई फील कि आप सब भी जब आप एग्ज़ाम्स देते हैं या JEE के लिए या नीट के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं, बहुत सारे पेशेंस की ज़रूरत होती है, बहुत सारा सेल्फ बिलीव की ज़रूरत होती है, बिकॉज इट्स वन ऑफ द मोस्ट डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम्स। और आई थिंक उसमें पेशेंस और सेल्फ बिलीव की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो ड्रीम बिग एंड नेवर गिव अप। वाह, देखिए जितना भी आपके लाइफ में होगा भूल भुलैया, हमेशा याद रखना जो कहा हमारे कार्तिक भैया ने। राइट, ऑलराइट, गिव इट अप फॉर कार्तिक आर्यन, गिव इट अप फॉर हिम लेडीज एंड जेंटलमैन। थैंक यू सो मच, थैंक यू। वो An Academy started their offline centers just 2 years ago, and today they are spread across 40 cities, bringing the best quality education to countless students. Kuch din pehle humne baat ki inhi students se aur jana unke aspirations ke bare mein. I really enjoyed listening to them, and we want to share those stories with you. But first, I would like to invite again on stage the exceptionally inspiring Sania Mirza. You're back and we love it. Sania, thank you for joining us. Aapki journey, as we all know, bachcha bachcha is desh ka bachcha bachcha janta how inspiring your journey has been. You have achieved so much success on the global stage for us and our glorious country, but that didn't come without any challenges. We all know that. How did you remain focused and determined through this? Well, I think that the most important thing is to know and always believe why you started. I think that's very important to know why you actually began this journey. And when the challenges come, and in every single journey there's a challenge. When I started, nobody ever thought that a girl is going to play tennis and play Wimbledon or win Wimbledon one day. 30 years ago, imagine, Karan.
You were young then. I was still older than you, Sanya. Still older than you. And still watching every beat of your illustrious career. And and I think that, we were against the odds. We were literally against 1 billion odds. And but anything is possible if you believe in yourself, if you have the right kind of commitment, the right kind of sacrifice that you want to put in, and the right kind of support system behind you. I think anything is possible. And that's all I tell everybody. And enjoy the journey. Enjoy the struggles. That's all that is integral, because I remember jis cheez se aapko waqai satisfaction milti hai, jis cheez se aapko karne mein dil acha aapka lagta hai, wohi karna bahut zaruri hai. Sanya, these students that I spoke about, wo hamare saath hi hain. In fact, the wonderful thing is that they are with their parents. I would love for them to join us on stage. Of course, I'm so excited to actually meet these young boys and girls who are the future of this country. And their parents who have held their hands in great support right through their journey. Maybe please invite them on stage. They will just be on their way. What is incredible is how important the support of your parents are in your journey, in your road to success. Hum sab jante hain ki hamare mata pita, hamare grandparents, aur inki emotional legacy kitni zaruri hoti hai. And that is why all of you wonderful girls and boys have reached where you are. Thank you, my dear, for joining us. Thank you. God bless you all. Thank you. Namaskar, namaskar. Namaskar, aiye ma'am. Aiye, aiye, please. Namaskar, namaskar. Bahut badhai ho aap sabko. Please aiye. Please join us. Let's all, aap sab aiye stage pe aiye taake sara audience aapko dekh sake, sarha sake. Ye hamara live show hai. Aur main ek do sawal hamare illustrious parents se puchna chahunga. Ma'am, aap kahan se aayi hain? Hum Patna se. Patna se aaye hain aap. Kaisa lag raha hai? Bahut acha lag raha hai. गर्व के साथ आई हैं, दिल में गर्व के साथ आई हैं। मेरी पोती है ये। आपकी पोती है और बहुत ही होनहार पोती है आपकी, और इसमें आपका आशीर्वाद और आपकी दुआएं बहुत मायने रखती हैं। थैंक यू कि आप यहाँ आई हैं। हम तहे दिल से आपको शुक्रिया करना चाहेंगे। मैम, आप कहाँ से आई हैं? मैं भागलपुर डिस्ट्रिक्ट से। अच्छा, और कैसा लग रहा है आपको, क्या फीलिंग आ रही है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है आपको? Wow. All right, Sanya, I'm sure you have some exciting questions to some of us wonderful students. Of course, I want to just ask, how are you feeling? How are you feeling to be here? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अभी यहाँ पे आप लोग से मिलके, और मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, और आप खेलती हैं, और मुझे सबसे ज़्यादा मोटिवेशन आपसे मिलता है, और आप मतलब लाइक वुमेन पावर को सपोर्ट करती है. थैंक यू. देखिए, जैसे मैंने कहा, सानिया मिर्जा इज एन इंस्पिरेशन टू सो मेनी यंगस्टर्स, टू सो मेनी ऑफ अस इन आवर रिस्पेक्टिव फील्ड्स, दैट वी आर सो ऑनर्ड टू हैव हर विद अस. बट एज इंपॉर्टेंट आर द फ्यूचर ऑफ आवर कंट्री एंड देयर पेरेंट्स. वी हैव अ स्पेशल एवी, लेडीज एंड जेंटलमैन, टू शेयर विद यू. प्लीज हैव अ लुक. आइए थोड़ा. This is Ms. Kanchan Dhakar. My name is Shruti Singh. My name is Ruchi Kumari Siddhi. Meghana. NEET. I'm preparing for JEE. I am preparing for NEET UG. I'm preparing for NEET UG. I'm preparing for NEET UG examination. My family, most of the members are engineers, and I've seen the struggles they do and what they do for their better future, right? And how they are achieving their dreams. Sir, actually, there's a reason behind this. My grandmother has died due to lack of this health care, sir. She's unable to leave because of this. In year 2014, मेरे पापा like medical representative थे हरियाणा में. तो उनको एक बार ऐसा हुआ था कि उनका हार्ट का ऑपरेशन हुआ था, और उनका सेप्टम जो था वो फट गया था, और लाइक वो डेढ़ महीना बीमार रहे थे और हॉस्पिटलाइज रहे थे. तो डॉक्टर सिमी मनोचा, मुझे याद है, उन्होंने ही मेरे पापा को ट्रीट किया था.
लाइक मुझे वहीं से मोटिवेशन मिला कि मेरे पापा का जान उन्होंने ही बचाया, तो मुझे तब से मुझे यही लगता है कि मुझे हार्ट का डॉक्टर बनना चाहिए, कार्डियोलॉजिस्ट बनना चाहिए। आई वॉन्टेड टू बिकम डॉक्टर बिकॉज आई वॉन्ट टू प्रोवाइड अ बेटर फ्यूचर फॉर माई फैमिली एंड बिसाइड्स दैट्स वन मोर रीजन बिकॉज देयर इज नो डॉक्टर इन माई फैमिली। आई वॉन्ट टू बिकम अ डॉक्टर बिकॉज आई वॉन्ट टू हेल्प मैनी पीपल बिकॉज वैन आई सी पीपल डाइंग बिकॉज ऑफ मैनी डिजीज दैट्स व्हाई आई वॉन्ट टू बिकम अ डॉक्टर। To my father, I would ask to quit his job because he has worked a hell lot for me. So now I will give him all the luxury he wants. He has a bullet, but he don't get the time to travel from it, right? And he want to travel a lot of place, but he couldn't due to me and my family. We will go for a good trip. I want to go Kedarnath. I always wanted to gift her a gold ring. From all my first salary, I've always dreamed about that. That ke liye I want to like send him on a holiday trip. सबसे पहले तो मैं अपनी first salary से अपनी मम्मी के लिए एक छोटा सा diamond ring देना चाहूँगी और दादी के लिए चश्मा। I would like to take them to a family vacation because they were working for me very much since so many years. पापा को कार बहुत पसंद है, थार, तो मैं उनको थार दिलाना चाहूँगी। थार से मैं सबसे पहले अपने नानी घर जाना चाहूँगी क्योंकि मेरे वो फैमिली हैं जो वो भी सपोर्ट नहीं करते हैं कि वो बोलते हैं कि बेटी अब पढ़ा के क्या होगा, तो मैं बताना चाहती हूँ बेटी अब पढ़ा के ये होगा, लीजिए थार ला के दिया उन्होंने। Was absolutely inspiring. Come on, guys, we can do better with that. Round of applause for these girls. Wow. और मैं actually आपसे मैम पूछना चाहूँगा, ये देख के कैसा लग रहा है आपको? नहीं, तेलुगु। Good afternoon, one and all. My name is Meghna, and I am here. On behalf of my college from Unacademy Vijayawada, Andhra Pradesh, we are very much overwhelmed by your honor. We are so happy to visit you here. We are thanking you for giving us such a pleasant and wonderful journey and meeting this Sanya Mirza ma'am, Karan Johar sir, Karthik Karan sir, Anupam Mittal sir. Thank you for being here. We thank you very much for inviting us. Thank you very much, sir. Thank you, one and all. God bless. Guys, वाकई ये देख के I'm just feeling all kinds of emotions. बच्चे इतने मेहनत कर रहे हैं, and since this event is all about surprises, we have a very, very, very big surprise for all of you. Sanya, shall we? Yes, I'm very excited. I'm most excited about this part. All right, let's reveal our surprises. Muskan, thank you. Meghna, congratulations. You have won a family holiday to Dubai. This is from Team Unacademy. Congratulations. Siddhi, can we have Siddhi? Sanya has your wonderful surprise. It's your surprise. This what did you What did you want to give your parents? And mama ke liye ek naya new diamond ring. Pehle kya kahiye? Kiske liye chashma chahti thi aap? Hum dadi ke liye ek chashma. Dadi ke liye chashma. Wow.
दादी के लिए चश्मा, ये मैम, ये आपकी आपकी जो पोती है इसकी मेहनत का असर है, तो आई होप ये आप इंजॉय करें हमारी तरफ से, अन अकेडमी से तरफ से ये छोटी सी भेंट आपकी तरफ। और ये किसके लिए था बेटा? ये मम्मी के लिए एक डायमंड रिंग था, क्योंकि मम्मी गोल्ड पहनती है और ऐसा सोचती है कि डायमंड हमारे मतलब हमारे वश की बात नहीं है, तो हम उसको ये फील दिलाना चाहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो एवरीथिंग डिजर्व करती है। देखिए आप अपनी माँ की सबसे बड़ी डायमंड है, ये तो सिर्फ तोहफा है लेकिन असली डायमंड आप हो बेटा और हमेशा रहेंगी। थैंक यू। दे दीजिए मामी जी को, बहुत बधाई हो आपको, बहुत बधाई हो। ऑल राइट एन श्रुति, श्रुति आप जीती हैं अ फैमिली हॉलिडे टू द रेवरेंशियल केदारनाथ। केदारनाथ, आप केदारनाथ जाएंगी हम सब के लिए, हमारे लिए भी प्रार्थना करके आए प्लीज, हमारी यही तहे दिल से यही दरखास्त है। वाओ, कांग्रेचुलेशंस, हाउ डज इट फील? आई एम फीलिंग सो एक्साइटेड एंड आई विल से स्पेशल थैंक्स टू माय फैमिली, माय चाचा सिटिंग ओवर देयर, माय होल फैमिली एंड माय पेरेंट्स, थैंक यू। वाओ, ऑल राइट, आइए आइए सानिया आपसे कुछ कहना चाहती है। Ruchi, and what did you ask for? For I asked for Thar for my father. You asked for a car? A car? Yes. Oh, oh. Wow, ab wo to hum nahi le aa paaye, gaadi. Aur aapke aapke father kahan hain? Aap kahan hain wo? Aaiye sir, aapki beti ne car manga, itna itna bada tohfa sir, kaise? Arey, Sania kya kehna chahengi? Car kaise, stage pe to car aa bhi nahi sakta. Stage pe to car aa nahi sakti, isiliye हमने आप लोगों के लिए बाहर गाड़ी खड़ी रखी है। लेकिन सानिया इस गाड़ी की चाबी आपको यहां दे सकती है। वाओ, सर क्या कहना चाहेंगे, बेटी की ख्वाहिश थी, बेटी ने आपके सपने पूरे किए, क्या लग रहा है सर? माइक, बहुत खुशी है सर, थैंक यू। हमारी बच्ची बहुत टैलेंट पढ़ने में ठीक है, बच्ची हमारी बहुत आगे जाएगी। आपकी बेटी आगे जा चुकी है सर, अब सारे जो ऑब्स्टिकल सरहदों को पार कर चुकी हैं और बस ऊंचाई ही उनका सफर है, ऊंचाई की तरफ ही जाएगी। और हमारे भारत की बेटी ने एक और भारत की बेटी को ये तोहफा दिया है। थैंक यू सर, थैंक यू मैम, थैंक यू। अच्छा, हम गाड़ी ले आए, आप बाहर जाके देखना नहीं चाहेंगे आपकी गाड़ी? हाँ, चाबी तो मिल गई है, अभी आप जाइए बाकायदा गाड़ी की ओर जाइए, यहाँ आप हमारा वक्त क्यों गुजार रही है, हम तो आपको गाड़ी के साथ देखना चाहते हैं। यस सर। ऑल राइट, थैंक यू सो मच टू एवरीवन जिन्होंने भी तोहफा यहाँ जीता, जिनके भी माता श्री, पिता श्री, दादा दादी आए हैं, उनको हमारी तरफ से बहुत शुभकामनाएं, मेरी और सानिया की तरफ से ये रही आपकी गाड़ी। Thank you so much, sir. अन अकेडमी वही जगह है जहां आपको एजुकेशन तो मिलता ही है लेकिन आप सबके सपने भी पूरे होते हैं, सारे के सपने साकार होते। कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ यू, मैं सिंसियरली होप करता हूं कि आप सबके सपने पूरे होते जाएं, होते जाएं। मे गॉड ब्लेस यू ऑल, हम सब की तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, सानिया के तरफ से आपको नमस्कार और शुभकामनाएं। सानिया यू आर द बेस्ट, थैंक यू माई डार्लिंग, थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन, गिव इट अप फॉर दिस वंडरफुल, एब्सोल्युटली विजनरी एंड इंस्पायरिंग group of visionary people. Thank you. I'll take it back. Back to you. थैंक यू सानिया, कम कम एंड सबको बहुत बहुत हमारी तरफ से एक बार फिर बधाई, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।
हेलो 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 हेलो, क्या चल रहा है दोस्तों? सब सही लग रहा है? एवरीबॉडी एंजॉयिंग हैविंग फन? या नाइस भाई साहब, क्या सरप्राइजेस मिल गए, क्या क्या मिल रहा है भाई? हमारे टाइम पे भाई टॉफी मिल रही थी एग्जाम में अच्छे नंबर लाने पे, बट आज इतने सारे सरप्राइजेस हैं, इतने ज़्यादा रिवील्स हो गए। करण सर आ गए, कार्तिक भाई आ गए, मैं भी आ गया। अभी बहुत सारे सरप्राइजेस हैं और हम लोग थक चुके हैं सरप्राइज देने देने के लिए, तो मैंने मदद करने के लिए हमारे एजुकेटर्स को बुलाया है। तो बुला लें स्टेज पे एजुकेटर्स को। या गिव इट अप, चाली बजाओ, चाली बजाओ। आई वॉन्ट द एजुकेटर्स ऑन स्टेज, आ जाइए मेरी मदद करने के लिए। और इस सरप्राइज के अंदर भी एक सरप्राइज है, देख रहा हूँ सरप्राइजेस की लेयर्स। एजुकेटर के साथ हमारे इन्फ्लुएंसर्स भी आने वाले हैं, एक बार तालियां बजाओ फॉर एवरीवन। या या या, कहाँ है, वेयर आर द एजुकेटर्स? आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? आ रहे हैं, आ रहे हैं। क्लास में भी देर से आते हैं ये लोग ऐसे? बट बट आ ये अपने आप में ये क्लास है ये तो। वेलकम वेलकम एवरीवन, वेलकम ऑन द स्टेज। आहा, पूरी टीम गिव इट अप फॉर दिस गाइस। एक बार ताली हो जाए। चले सर, क्या अनाउंस करने वाले हैं, कौन अनाउंस करने वाले हैं? आ जाओ आगे। जी सर, कौन अनाउंस कर रहा है? पहला अनाउंसमेंट कौन कर रहा है? आप कर रहे हैं सर? आइए आइए आगे आओ, बताएं सर। तो कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे क्यूट क्यूट से बच्चे? आई एम प्रतीक जैन, योर फिजिक्स एजुकेटर। बच्चों, ये जो क्लास 10th से क्लास 11th की जंप होती है ना यार, इसमें एक तो हमारा सिलेबस 10 टाइम्स लार्ज हो जाता है और साथ ही हमको हर एक टॉपिक में डीप डाइव करना होता है। पर ये डरने की बात नहीं है यार, ये मजे की बात है। बिकॉज इन दीज 2 ईयर्स वी आर गोइंग टू अनरेवल सो मेनी मिस्ट्रीज ऑफ द यूनिवर्स। दिस इज बोथ फन एंड चैलेंजिंग। सो विद अनअकैडमीज Nimbus NEET एंड Nimbus JEE बैच, हम आपको हर एक टॉपिक बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करके धीरे धीरे डिटेल में पढ़ाने वाले हैं। और अच्छी बात पता है क्या है, इस बैच में आपको पढ़ाने वाले हैं मेरे साथ इंडिया के टॉप टीचर्स। हेलो एवरीवन, माई सेल्फ एस केसी सर, योर केमिस्ट्री एजुकेटर। वो कहते हैं ना, समय बदलने में भी समय नहीं लगता, समय को थोड़ा समय तो चाहिए। यदि आप 12th क्लास के साथ IIT और नीट में टॉप रैंक लाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए लेकर आए हैं IIT नीट नेक्सस बैच, जिसके अंदर इंडिया के सबसे टॉप एजुकेटर, जैसे नीट के अंदर AKM सर, RS सर, AG सर, PJ सर, और जैसे IIT की बात करें BJ सर, PMS सर, और साथ के साथ MC सर। यदि स्टूडेंट्स आपकी 11th क्लास बहुत अच्छी नहीं हुई है, आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपको इस कोर्स के अंदर हम लोग 11th प्लस 12th दोनों कंप्लीट करवाएंगे। हेलो एवरीवन, दिस इज योर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एजुकेटर MK सर। जब कोई बच्चा ड्रॉप लेता है उसके दिमाग में हमेशा ये बात रहती है कि मैं अपने दोस्तों से एकेडमिकली 1 साल पिछड़ चुका हूं, क्योंकि उनके वही दोस्त किसी बढ़िया IITs में या मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ रहे होते हैं। पर ट्रस्ट मानिए बेटा, ये जो आपके द्वारा लिया गया 1 साल का ड्रॉप है, ये आपकी जिंदगी बदल सकता है। हम अनअकैडमी आपके लिए लेके आए हैं ड्रॉपर स्पेसिफिक फिनिक्स 2025 बैच, जहां पर इंडिया के बेस्ट एजुकेटर आपको क्लास 11th और 12th का कॉन्टेंट 1 साल में कवर करवा रहे होंगे, including all fundamental concepts, problem solving, doubt solving, DPPs and everything. Hello. Hi guys, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है प्रशांत जैन। So दोस्तों, आज आप लोगों ने बहुत सारे सरप्राइज देखे, बहुत सारी ख्वाहिशें आप लोगों की पूरी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये चीज बता दूं, हमारा 4999 का जो लिंक है वो अब एक्टिवेट हो चुका है, तो जो भी बच्चे सब्सक्रिप्शन लेना चाहे वो ले सकते हैं। मैंने सोचा एक ख्वाहिश मैं भी आप लोगों की पूरी कर देता हूं। आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं
जो चाहते हैं कि अन अकेडमी सेंटर्स के टॉप एजुकेटर्स उनको पढ़ाएं। तो जी हाँ, आप लोगों के लिए हम लेके आ रहे हैं हमारे टॉप एजुकेटर्स के बैचेस, और बैचेस ही क्यों, उनके द्वारा सेल्फ क्यूरेटेड स्टडी मटीरियल, ELPs, टेस्ट प्लानर्स और एक ऐसी रिविजन प्लानिंग जिससे आप लोग पहुंचने वाले हो टॉप इंजीनियरिंग एंड मेडिकल कॉलेजेस के अंदर। तो बैचेस के नाम मैं आप लोगों को बता देता हूं। क्लास 11th के लिए मैवरिक बैच फॉर JEE एंड नीट, क्लास 12th के लिए स्विफ्ट बैच फॉर JEE एंड नीट, एंड ड्रॉपर स्टूडेंट्स के लिए फैलकॉन बैच फॉर JEE एंड नीट। और इन बैचेस के अंदर दोस्तों आपके फेवरेट एजुकेटर्स पढ़ाने वाले हैं, MB सर, SPS सर, VKT सर, RY सर, ओम शर्मा सर, परवेज खान सर, RD सर, बहुत सारे एजुकेटर्स आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं। Hey guys, good afternoon and welcome to Unacademy. This is your chemistry educator Wasim Bhatt. Well, you know, a lot of students watching us right now are from South India and from the northeastern part of the country too. And they must be thinking, are they getting any batch completely in English language? Well, my dear students, you need not to worry. Your complete Unacademy NEET English team is with you. All these batches, be it the Nimbus batch, be it the Nexus batch, be it the Phoenix batch, we are starting all these batches in completely English language too. And my dear students, the best part is you are getting trained by your Unacademy NEET English team, which includes Ambika ma'am, the queen of biology, Yawar sir, one of the amazing physics educators, your HSP sir, we call him as the god of organic chemistry, and me. So stay tuned and let's crack it. नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसा है आप सब? मैं हूं आपका अपना शुभम पालीवाल, SP सर। भारत एक देश जहां है 10 से ज्यादा हिंदी भाषी राज्य, जिनमें बसते हैं 50 लाख से ज्यादा बच्चे, पर इनमें डॉक्टर बनते हैं कितने? आपको डॉक्टर बनाने का सपना पूरा करने के लिए अनअकैडमी पर लेकर आए हैं हम हिंदी मीडियम टीम। मेरे साथ है इंडिया के नंबर 1 एजुकेटर्स योगेश सर बायोलॉजी के लिए, केमिस्ट्री के लिए कामेश सर, और मैं आपको पढ़ाऊंगा फिजिक्स। और साथ ही साथ आपके सपने को पूरा करने के लिए हम लेकर आए हैं क्लास 11 निम्बस हिंदी मीडियम बैच, क्लास 12 नेक्सस हिंदी मीडियम बैच, और साथ ही साथ फिनिक्स ड्रॉपर्स के लिए हिंदी मीडियम बैच। तो करते हैं शुरुआत। तो दोस्तों है ना, एक चीज और है यार, एक चीज और है। सो आप लोगों को पता ही है, लिंक लाइव हो चुका है, आप लोग सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। तो इस चीज को और डबल डाउन करते हैं, आपके जो एक्साइटमेंट को है और डबल करते हैं। जो भी अगले 24 आवर्स में JEE और नीट का प्लस सब्सक्रिप्शन खरीदेगा, उनमें से 10 लकी विनर्स को मिलेगा ब्रांड न्यू ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर। आर यू एक्साइटेड? Give it up for all the announcements and all the educators, guys. एक बार तालियां हो जाएं पूरे announcements को लेके। Thank you so much everybody, thank you so much for joining me on stage, thank you so much। Hello, welcome back. Hello, Kulu, how are you? मैं एकदम बढ़िया हूँ सर। All right, let's do this. चलिए Kulu, How was your interaction? Interaction बहुत बढ़िया था, सब कुछ बहुत बढ़िया था। और जनरली हम स्टूडेंट्स की लाइफ में बात करते हैं कि मेंटल हेल्थ का बहुत बड़ा योगदान है, और आप बता रहे थे सर। थैंक यू गाइज, आई एम लर्निंग सो मच अबाउट द लाइव्स ऑफ JEE एंड नीट एस्पिरेंट्स। इट्स सच एन आई ओपनर। आप लोग कितने सिंसियरिटी से प्रिपेयर करते हो, इट इज एब्सोल्युटली इंस्पायरिंग। बट मैं ये भी समझता हूँ दैट दिस जर्नी इज वेरी वेरी स्ट्रेसफुल। But amidst this, I want to urge you all to take your breaks, talk to friends or family when you feel overwhelmed, and remember, it's okay to take help if you're feeling too stressed, too anxious. Always remember, your well-being and mental health is just as important as your studies is.
बिल्कुल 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 सही बोल रहे हैं करण सर. और इतनी ज़्यादा मेंटल हेल्थ ज़रूरी है, लेकिन हमारे दोस्त जो हैं वो हमारे आसपास के, वो हमारी मेंटल हेल्थ को सही रखते हैं. मैं एक ऐसे दोस्तों के ग्रुप को जानता हूँ जिनको तुम लोग भी जानते हो, जिनने एक दूसरे की साथ पूरी हार्डशिप चैलेंजेस जर्नी में एक दूसरे को साथ दिया है. तो दोस्तों का ग्रुप को बुला लें एक बार. या तो एक बार मिलते हैं दोस्तों, प्लीज़ वेलकम एहसास, मयूर, आलम, रंजन एंड रेवती. आ जाओ भाई. All right. Alam, Ranjan, Ehsaas, Revati, Mayur, Ehsaas, so good to see you. It's been so long. Yes. तुम लोग बीच में आ जाओ, मैं ग्रुप का पार्ट नहीं तुम्हारा. मेरा नहीं निकला पेपर. Wow. It's been a while. मैंने इनको डायरेक्ट भी किया है और उनको इस मंच पे देख के वाकई मैं बहुत खुश हो रहा हूँ. I feel proud, I feel happy, I feel excited. All right. हम सब जानते हैं कि आप हमें बहुत इंस्पायर करने आए हो और हम आपकी बात यहाँ सुनने आए हैं. We'd love for you to tell us आपके आज के फीलिंग्स क्या है. रंजन भाई बोलो, कौन बोलेगा पहले? रंजन बोलिए. ये देखो, ये एक दूसरे को बोल ले, तू बोल. नहीं, यहाँ पे जितने सारे बैठे हैं ना, मैं एक समय पे ऐसी जगह पे बैठ के ये सेम चीज ऐसा सुनता था कि मैं क्या ऐसा सीख लूँ कि आईटी निकल जाए, जेई क्रैक कर लूँ, किसी कॉलेज में चले जाऊँ. तो मैं ऐसा फील कर रहा हूँ कि आप हमें देख के क्या फील कर रहे होगे, कि कुछ इनमें से कुछ हमें अच्छी बातें बोल दे जिससे हम इंस्पायर हो जाएं, जो हम कुछ ऐसा दिल को छू जाए. तो हम यहाँ पे हैं हौसला बढ़ाने के लिए, सबको कुछ ना कुछ मिलेगा. मयूर. हेलो दोस्तों, बहुत मज़ा आ रहा है आप लोगों को देख के. मैं पीछे से देख रहा हूँ सारी एक्टिविटीज़, और आई विश मुझे भी वहाँ बैठा होता तो मुझे भी गाड़ी वगैरह मिल रही होती, पर कोई नहीं. हेलो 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 गाइस, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर आप लोगों के सामने खड़े होकर, सर के साथ खड़े होकर. एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि मैं इन लोगों में सबसे ज़्यादा शरारती हूँ, तो तुम्हारे ग्रुप में जो सबसे ज़्यादा शरारती है उसके साथ इन्वॉल्व होके पढ़ाई मत करना भाई, उसको अपनी पढ़ाई में इन्वॉल्व कर लेना, बहुत जरूरी है. सही कहा भाई, पढ़ाई जरूरी है, पर पढ़ाई से सबसे ज्यादा जरूरी है मेंटल हेल्थ, वो बहुत जरूरी है. करेक्ट. एंड आई मीन एग्जाम्स आर जस्ट अ वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ आवर लाइफ. एग्जाम्स से ज्यादा तो हमारे इंपॉर्टेंट हमारा लाइफ है. सो या, क्या बात. एहसास. या लाइक कार्तिक सर ने जैसे बिगनिंग में कहा था कि रियल लाइफ हीरोज तो आप लोग हो, हमने बस आप लोगों को प्ले किया है और हम इमेजिन भी नहीं कर सकते व्हाट यू ऑल गो थ्रू. सो कुडोस टू यू, वी आर वेरी वेरी प्राउड ऑफ यू ऑल. कुलू. हेलो हेलो, गिव इट अप फॉर दिस गाइस यार, एक बार ताली बजाए भाई, हमारे फेवरेट, इनका फ्रेंड्स ग्रुप. और देखो, हमने ऑन स्क्रीन आईआईटीएंस को देख लिया, यहाँ पे हमारे पास एक रियल लाइफ आईआईटीएन है जिसको भी तुम लोग जानते हो, उनको स्टेज पे बुलाने वाला हूं मैं. द बीस्ट आईआईटीएन, गिव इट अप फॉर फ्लाइंग बीस्ट मिस्टर गौरव तनेजा. हेलो. The stage is all yours, Gaurav. Thank you so much. Mic नहीं चल रहा. Mic चल गया. अब चला? Hello, hello, hello. चल गया. हाँ. Sir, आपके time पे ये सब कार बार मिल रही थी क्या उसमें IIT clear करने पे? हमें कुछ नहीं मिला था. मैं अपने पिताजी को बोला मेरे को बाइक दिला दो, कहते बेटा 10th में अच्छे नंबर लाओ. मैंने कहा आ गए पापा, बाइक दिला दो, कहते 12th में अच्छे नंबर लाओ. मैं आ गए पापा, कहते IIT निकाल के दिखाओ. मैं आ गई IIT में भी, कहते फिर IIT जब खो ही गई है तो अब नौकरी लग जाएगी. खुद ही ले लो. गौरव एंड कुल्लू इंटरैक्ट, इतना ही था. चलिए, आप स्टेज पे आए हैं तो कुछ तो हल्ला मचाने आए हो. कुछ ऐसे तो आए नहीं हो आप, हल्के पतले में तो आप आते नहीं हो. बताओ क्या सरप्राइज देना चाहते हो आज? सरप्राइज ये तो, आप स्टेज पे आए तो कुछ मैं सरप्राइज दूंगा. पीछे जो बैठे हैं हमारे लर्नर्स, हैंड्स अप इन द एयर, हाथ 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 खड़ा करो. अब इसी हाथ से आपको सरप्राइज मिलेगा, ठीक है?
ये दिखनी चाहिए लाइट है सबकी, हाथ ऊपर करो, हाथ और ऊपर और ऊपर और ऊपर और ऊपर ऊपर, हाँ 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 हाँ, थोड़ा नीचे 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 नीचे, रोज करते ही सारे, और नीचे और नीचे, आपकी चेयर के नीचे कुछ सरप्राइज आपके लिए। ओहो! बाय। वाओ गौरव, आप बताना चाहेंगे कि इनके सीट्स के जो नीचे थे वो क्या था? So everyone gets one tablet and one mental health journal. Mental health बहुत जरूरी है आज के जमाने में. Wow! And does this get any better? I hear that it does, but we'll have to wait to hear about that. But before that, I want to see these Unacademy centers. Shall we have a look at the Unacademy centers? Ladies and gentlemen, boys and girls, let's have a look. The power of a billion people cheering for me. What's the power behind you? All right. That was amazing. That was so fantastic. Look at the vision. Give it up, Unacademy, ladies and gentlemen. All right, I would like to invite Mr. Jagnur Singh, COO, Unacademy Center, to join us on stage to tell us more about Unacademy Centers. Sir, such a pleasure to have you with us on stage, sir. The stage is all yours, sir. Thank you. I think I've seen this ad almost 100 times, but even now there are goosebumps, you know. But this is what we live every day. We want to be the power behind our learners. You know, Karan, what? Aaj se 2 saal pehle, humne Kota se shuruaat ki thi. और आज अनअकैडमी सेंटर्स 44-40 शहरों में मौजूद है। इन पहले दिन से ना हमारा गोल बहुत क्लियर था। हमारा था कि अपने लर्नर्स के लिए एक ऐसा इकोसिस्टम बिल्ड करना है कि जो ना कि उनकी लर्निंग को आसान बनाए बट इफेक्टिव बनाए। और आज 2023 में 37,000 लर्नर्स ट्रस्टेड अस विद देयर जर्नीज। बट मेरा I think I have a round of applause for this, please. But the best day, but मुझे सबसे ज़्यादा खुशी एक महीना पहले हुई, जब JEE Mains 1 के results आए, और इंडिया के अलग-अलग कोने से, पटना, बैंगलोर, इंदौर, कोटा से कुछ इंडिया के best ranks आए, और उस दिन, I was in पटना that day, और अपने एक learner से बात हुई, और मैंने उससे पूछा कि यार इतना जज्बा लाते कहाँ से हो? JEE या NEET करने के लिए जो इतनी मेहनत लगती है और दिस लर्नर वॉज सिटिंग इन द लाइब्रेरी फॉर द लास्ट 4 आवर्स और उसने एक बात बोली जो मेरे को आज तक याद है उसने बोला सर पापा ने एक बात समझाई थी उन्होंने बोला था खाली हाथ आए थे झोली भर जाएंगे भविष्य बनाने आए थे इतिहास बनाकर जाएंगे इस यू नो इन बच्चों के इस जज्बे को इज वॉट कीप्स अस गोइंग एंड वी इंश्योर That you're the best infrastructure, some of the top educators, and the integration of online and offline together, what comes together, and we really become the power behind our learners. So, can we let's crack it? चलिए. Wow. हाँ. But Karan, ये तो बात हुई आज के learners की. But उनका क्या? जो हजारों learners हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं. और आज तो दिन ही ऐसा है, you know, surprises, reveals. तो क्यों ना कुछ अपने अनअकैडमी सेंटर्स के लर्नर्स के लिए किया जाए
So what I'll do is, for all those thousands of learners who want to become part of Unacademy Centers, I am pleased to make an announcement on this stage that starting today, till 21st of April, we have 40% off across all our plans. Oh. Let's crack it. Thank you. Oh. All right. Thank you, sir. Thanks. Thank you so much. Thank you for that reveal. Thank you for inspiring words. And to all you wonderful and gorgeous people, thank you for joining us. Thank you. God bless. Thank you. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you. Love you all. All the best. हाँ सर हाँ भाई चल रहा है मेरा सर मैंने आपको देखा है आप सेलिब्रिटी से ऐसे बहुत टफ टफ सवाल पूछते हो उनको जो है परेशानी में डाल देते हो ये हमारे स्टूडेंट्स हैं सर ये एजुकेटर्स से ऐसे ऐसे डाउट्स पूछते हैं सर कि एजुकेटर्स का दिमाग घूम जाता है आज सर आप यहाँ आए हो आपका फायदा उठाते हुए मैं कह रहा हूँ आप स्टूडेंट से ऐसे सवाल पूछो मजा आ जाए मतलब परेशान कर दो आप अच्छा इज दैट सो ठीक है लेट्स डू इट लेट्स देन प्ले अ गेम हाजिर जवाबी टीम टीम नीट वर्सेस टीम जेईई चलो मैं भाई टीम बना देता हूँ टीम इनवाइट करता हूँ टीम नीट में है एजुकेटर्स अनमोल सर आकांक्षा मैम और टॉपर्स हैं यशस्वी और वरुण आ जाओ भाई टीम नीट कहाँ है टीम नीट आ गई है हाँ साथ में हमारे मिटपैड भाई हैं टीम को लीड करने के लिए आ जाओ ये टीम नीट है क्या हाल है भाई क्या हाल है आ जाओ और साथ ही में जेईई टीम जेईई में एजुकेटर काशिफ सर और राहुल सर और टॉपर्स अमय एंड सुयश आ जाओ जेईई टीम कहाँ है भाई मेरी वाली टीम हेलो हाँ मैंने जे ही दिया है मेरी टीम है मतलब निकला नहीं लेकिन दिया तो है आ जाओ ये आ गए भाई अच्छा तो ये है टीम ये है टीम नीट ये है टीम नीट और तुम्हें टीम जे ही हाँ ठीक है जे ही वाले जो नीट उधर जाओ ना आ जाइए वो पोडियम बना रखा जाओ जाओ मिड पैड जो भी टीम तो इस तरफ हम रखेंगे टीम नीट नीट टीम जे ही यहाँ आ जाइए हमसे सनम क्या पर्दा आ जाइए हेलो हाउ आर यू गॉड ब्लेस हेलो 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 चलो भाई तो ये है टीम फिर से कहिए ये टीम जेई है ये टीम जेई ये टीम नीट है और ये टीम नीट है आप बता नहीं हमसे क्यों दूर जा रहे हैं आ जाइए अगर हम गेम खेल रहे हैं तो एक साथ होना बहुत जरूरी है सो बोथ टीम्स आर यू रेडी फॉर माय क्वेश्चंस यस वंडरफुल क्वेश्चंस मेरे हैं तो विनिंग टीम भी मैं ही डिसाइड करूंगा यही फाइनल है सो सॉरी कुल्लू मैं नहीं खेल रहा सर ये लोग खेल रहे हैं जिस टीम के बेस्ट आंसर्स होंगे वो बनेगी विनिंग टीम लेकिन ये क्वेश्चंस मैं किसी भी टीम से पूछ सकता हूं आई रेडी ऐसा कुछ नहीं कह देर आर फिक्स क्वेश्चंस फॉर यू और फिक्स क्वेश्चंस फॉर यू सो यू हैव टू गिव इट अप फॉर योरसेल्फ अपना टीम लाउडली बोलो क्या नाम है टीम जेई टीम जेई टीम नीट आर यू रेडी एक मिनट ऑडियंस में बांट लेते आर यू रेडी ये मैदान जंग है ऑलराइट बिल्कुल जेई देने वाले कितने बच्चे हाथ उठाओ एक बार तो शाउट करना अपनी टीम के लिए नीट देने वाले कितने बच्चे या तो चीयर करना ठीक है चलो टीम जेई से सवाल आ जाए सर ऑलराइट टीम जेई अमे ये जैसा मुझे लग रहा है मिस इंडिया पे आए हैं अच्छा स्कूल में कुछ गड़बड़ी हुई तो पहले किसे बताते हो मम्मी को या पापा को ये पहला सवाल दूसरा और ऐसी कोई गड़बड़ी बताओ जो अभी भी मम्मी पापा को नहीं पता देख देख के लाइव जा रहा है माइक यहां रखिएगा और बताइएगा ये है आपका सवाल सुनेंगे हम आपका जवाब पहली गड़बड़ तो मतलब मम्मी सुनती है क्योंकि स्कूल से आते ही मम्मी घर पे होती थी हाँ. तो उन्हीं के पास जाती थी और कुछ ज्यादा सीरियस होती थी तो डायरेक्टली फिर पापा को फोन लगता तो मम्मी पहले मम्मी हमेशा पहले. ऐसा होता है मम्मी ही पहली सुनती है हमारा दिल का हाल और फिर ऐसी कोई गड़बड़ी जो अभी तक नहीं बताया उन्हें स्कूल की तो शायद नहीं बट कॉलेज की चीजें तो नहीं पता चलती अच्छा ये लड़कियों से रिलेटेड वाला प्रॉब्लम है नहीं चन्ना मेरा हुआ था तुम्हारे साथ बताया नहीं यहाँ भी नहीं बताना चाहते नहीं जीतोगे नहीं जीतोगे नहीं जीतोगे ऑल राइट यशवी यशवी फ्रॉम टीम नीट भाई आ जाओ टीम नीट यशवी ओके यशवी से ये सवाल है दैट इफ यू हैड टू गिव अप योर फोन और स्लीप फॉर लाइफ व्हाट विल यू गिव अप एंड व्हाई दुविधा वाली बात है आपकी नींद या आपका मोबाइल फोन आप क्या गिव अप करेंगी जिंदगी भर के लिए फोन ओहो वाह और क्यों
स्लीप ज्यादा जरूरी है. बहुत इंटरेस्टिंग आपका सवाल था, ऐसा कुछ नया नहीं कहा. कुछ और ऐड करना चाहेंगी आप? अभी सर स्क्रीन टाइम चेक करो इनका, 12 घंटे निकलेगा. मैं ये कहता कि फोन ही हमारे नारतों की नींद हराम कर देती है, तो जाहिर है कि फोन को ही हम छोड़ दें, राइट? यही कहना चाहती थी आप ना? बहुत अच्छा. ऑल राइट, इसी टीम से मैं अनमोल शर्मा सर. नमस्कार, कैसे हैं आप? बढ़िया हैं आप? आप माइक ले लीजिए. थैंक यू सर. अगर आप अपने फेलो एजुकेटर्स को एक मूवी में कास्ट करते तो हीरो कौन होता और विलेन कौन होता? सर ये बहुत विदाउट आपने क्वेश्चन पूछ दिया, इसके बाद मैं अनफॉलो हो जाऊंगा इंस्टाग्राम से. नहीं नहीं नहीं, कोई अनफॉलो नहीं करेगा. हमारी बात इंस्टाग्राम से हो चुकी है. अगर मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे हिसाब से सारे एजुकेटर्स जो हैं वो हीरो हैं. हीरो हैं. अब डायरेक्टर, आपको पता है कि विलन के अंदर क्या क्वालिटी होती है, अब हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते. आप थोड़ा मार्गदर्शन दे दे तो हम लोग. विलन में बेस्ट क्या क्वालिटी होनी चाहिए सर, बताओ? विलेन के बहुत सारे अनेक क्वालिटीज होते हैं. हीरो का एक ही होता है, हीरोइज्म. विलेन के बड़े शेड्स होते हैं, अलग अलग शेड्स होते हैं. हाँ, तो वो अगर आप मार्गदर्शन दे दें, क्योंकि हम हीरो प्रोड्यूस कर रहे हैं आगे चल के. देखिए वो तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन आपके जहन में विलेन और हीरो, आपने बता दिया हीरो तो एजुकेटर्स है, विलेन कौन है? हालात. किसी एजुकेटर का नाम ले दो यार. नहीं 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 सर, नहीं ले सकते. अरे कर दो कॉन्ट्रोवर्सी यार, कुछ नहीं हो रहा. नहीं सर, जैसे कि जो भी हर्डल्स होती हैं वो एक विलन की तरह होती है, क्योंकि हमारे में बहुत सारी हर्डल्स आती है जो कि हमको अप टू डेट होना पड़ता है. अच्छा सर, ये बहुत बहुत डिप्लोमेटिक अच्छा दिया आपने. गिव इट अप. ऑलराइट, मनोज चौहान सर फ्रॉम टीम जेईई. आइए मनोज जी, आइए. अगर आपको किसी बॉलीवुड एक्टर या एक्ट्रेस को एज अ टीचिंग असिस्टेंट सिलेक्ट करना हो तो वो कौन होता और क्यों? बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेस टीचिंग असिस्टेंट. सर ऑब्वियसली मैं एक्ट्रेस को ही सेलेक्ट करूंगा, क्योंकि बच्चे मेरा नेचर जानते हैं. सर मैं मैथ्स का शहजादा हूं, हमारी क्रू पूरी हो जाएगी अगर एक टैलेंटेड ब्यूटीफुल इंजीनियर हमारी टीम को ज्वाइन करे और मैथ्स के प्रॉब्लम्स को फोड़ दे. जी हेंस कृति सोनन. कृति सोनन नहीं है, सैनन है. ओ, ओ, आप पहले उनका नाम सही बोल देंगे वरना नहीं आएगी ना आपकी टीम में. कृति सैनन, आपको उनके प्यार में उलझा जिया हो गया थोड़ा मुझे लगा. बच्चों ने हाँ बिल्कुल. मैं चाहता हूँ कि वो आपकी क्रू का हिस्सा बन जाए. एग्जैक्टली. बहुत सून. वेरी गुड, वेल डन. ओके सुयश फ्रॉम टीम जेईई. यस आ जाइए सुयश. इफ यू कुड इनवाइट एनी एक्ट्रेस और एक्टर टू बी अ गेस्ट लेक्चरर इन योर क्लास, हु वुड इट बी एंड व्हाट सब्जेक्ट वुड दे टीच? सिर्फ एक? हु? सिर्फ एक ही बुलाना? आपको दो बुलाने तो बुला लो, उससे ज्यादा मैं नहीं दे सकता आपको. सो एक तो आप ही. अच्छा मैं एक्टर तो हूँ नहीं, बट चलो बोल लो. बट स्टिल अच्छा, मुझे बुला लिया. सेलिब्रिटी मुझे बुला लिया फिर. एंड एक आई गेस जैकलीन. जानवी? जैकलीन. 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 अच्छा और हम क्या सब्जेक्ट सिखाते? इंग्लिश. जैकलीन का सब्जेक्ट मैं समझ चुका हूँ. जो आप सीखना चाहते हो जैकलीन से, मुझसे क्या सीखना चाहेंगे आप? आई गेस इंग्लिश, बिकॉज इंग्लिश की क्लास में अटेंडेंस सबसे कम होती है, सो अगर वो आएंगी तो अटेंडेंस. अच्छा ठीक है, बहुत अच्छा. मेरा नाम लेके आपको आधा पॉइंट ज्यादा मिल गया. वेरी गुड, वेरी गुड. बहुत ही स्ट्रेटेजिकली खेला है आपने. ऑलराइट वरुण फ्रॉम टीम नीट. ऑलराइट, इफ यू कुड हैव अ बॉलीवुड एक्टर एज योर क्लासमेट, हु वुड इट बी एंड व्हाई? I think I would have Varun Dhawan sir. Varun Dhawan, क्यों? Because उनका जो नेचर है काफी ज़्यादा चिल और मौज मस्ती वाला है, तो जो क्लासेस बोरिंग भी होगी उसको शायद वो इंटरेस्टिंग करते हैं, तो मेरी क्लासेस एटलीस्ट मेरी अटेंडेंस ठीक हो जाएगी क्लासेस में. वो तो है ही हमारा हीरो नंबर वन, तो आ जाएगा, माहौल बनाएगा, जैसे उन्होंने खुद अपनी पिक्चर में बनाया था और कहा था कि उन्होंने माहौल बनाया है इन बवाल, और मैं जानता हूँ कि वो आपके क्लास में भी बहुत बवाल मचाएंगे. चलिए ऑल राइट, टीम नीट की आकांक्षा मैम नमस्कार. इफ यू कुड स्टार इन अ बॉलीवुड मूवी विथ योर स्टूडेंट्स, कौन सी जॉनर में आप एक रोल निभाना चाहेंगी? हु वुड यू वॉन्ट टू प्ले? Wow, fantastic.
उन्होंने हमें बार बार लगातार राजू हिरानी सर ने और एस्पिरेंट्स जैसे ऐसे शोज ने हमें दिखाया है कि क्या कमाल आपकी इंस्पिरेशन आपको दे सकती है. उस जवाब के लिए शुक्रिया. ऑलराइट, फ्रॉम टीम नीट मिथ पैट. यस हेलो. ओ माय गॉड, वाओ सर, ये इन्फ्लुएंसर, इससे अच्छे से पूछो सर. हाँ सर, हाँ, क्या लगता है आपको कौन सा बॉलीवुड एक्टर कैन बी द बेस्ट यूट्यूबर? बेस्ट यूट्यूबर जी. यू नो करण, मुझे ऐसा लगता है कि आई कैन बी द बेस्ट यूट्यूबर बिकॉज़ आई एम द किंग. यार सर, गेस करो सर, एक ऑडिशन का. ये तो मैं समझ गया हूँ. वाओ, द वन एंड ओनली द लेजेंड ऑफ इंडियन सिनेमा शाहरुख खान. यस यस, वेल डन. बहुत अच्छा, वो तो हर चीज में माहिर है. yes. वो हमारे देश के, हमारे फिल्म इंडस्ट्री के बादशाह हैं ही. yes. हमारे दिलों के पठान हैं और अब तक जवान हैं और हमेशा रहेंगे. ऑलराइट, क्रेजी एक्स वाई जी फ्रॉम टीम जेईई, कितने क्रेजी हैं आप? हम बहुत ज्यादा, अब चल गया ना. हाँ, चल गया. ये टास्क करवाते हैं, इंटरनेट क्रेजी चीजें करते हैं, तो सबसे ज्यादा क्रेजी हम ही है, मुझे ऐसा लगता है. वाह, और आपका सबसे क्रेजीएस्ट टास्क क्या रहा है अभी तक का? जी अभी तक का. सर ऐसे तो बहुत सारी क्रेजी चीजें हमने करी हैं, बट एक चीज मैं बताना चाहूंगा. हमने जैसे आप मूवीज में कोई धमाका करते हैं, कोई एक्सप्लोजन करते हैं, गाड़ी उड़ गई, कुछ उड़ गया, हमने रियलिटी में कुछ केमिकल्स को मिक्स करके ऐसा कॉम्बिनेशन बनाया कि जब हमने उसको टेस्ट किया, हमको एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना जोर से वो चीज फटेगी. वो इतना तेज एक्सप्लोजन हुआ कि 10-15 किलोमीटर दूर तक उसकी आवाज गई. जितने घर थे आसपास, हमारी गाड़ियां थी, सबके शीशे फूट गए. ओह गॉड. और हम लोगों को एक शॉक वेव हिट करी बहुत तेज, सबके कान के पर्दे बस फटने को हो गए. वाह, तो दैट वाज सुपर क्रेजी. ये तो क्रेजी नहीं, ये तो मुझे किसी बॉलीवुड एक्शन फिल्म का सीन लगता है सर. जैसा आप मूवीज के लिए करते हैं, I don't know, वो fake होता है, real होता है, but हमारा वाला completely real था. Real था. आपने वाकई crazy किया रे, और हो गया crazy. ठीक है, wow. All right, well that brings us to the end of the game. And Kulu, मैं चाहूँगा कि मैं जो है ना, हमेशा अपना जो verdict अपने show में भी मैं चाहता हूँ कि audience हमें बताएं कि विनर कौन. तो जिसकी भी आवाज सबसे ज्यादा ऊंची होगी वो ही विनर होगा, और मैं तय करूंगा किसकी आवाज ज्यादा ऊंची थी, किसके लिए अप्लॉज ज्यादा ऊंचा था. पहले पूछेंगे फॉर टीम नीट. ओके ओके ओके, नाइस. फिर से कहूंगा टीम नीट, टीम जेईई. फिर से कहूंगा टीम जेईई. जेई के बच्चे थोड़े इंजीनियर मेरे टाइप के होते हैं ना, तो ज्यादा एनर्जी है इनमें. मुझे भी लगा शायद यहाँ उसके ज्यादा बच्चे हैं तो वो अनफेयर होगा. तो आपको क्या लगता है कौन जीत सकता है? मैं आपका वर्डिक्ट फाइनल देता हूँ. यार ये तो मेरे को मेयर बना दिया इन्होंने. हाँ, ये दुविधा आप पे, आप बताइए. और यहाँ जैसे केबीसी में बचता है ना, मैं बता रहा हूँ, असली विनर अन अकेडमी है कुल्लू भाई. यार सर सुनी तो है, तेज हमारी आई है सर. भाई यार मितने मिमिक्री भी कर दी है, यहाँ से आंसर भी अच्छे मिल गए हैं. भाई यहाँ माहौल बहुत सेट है. चलो टीम जेईई इज द विनर. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. ऑलराइट, थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस. थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू. कांग्रेचुलेशंस टीम जेईई एंड वेल प्लेड टीम नीट. थैंक यू भाई. Well, everyone, I see so many achievers here who have invested their time and effort in their preparation. So, I would like to call Anupam, who has also invested in the dreams of many young minds in our country. Anupam, can I have you join me on stage, please? We have some Unacademy learners who want to pitch you something. All right, Anupam in the house. देखिए अनुपम, पहले तो बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार. All right, so हाँ बिल्कुल, यहाँ दबा दीजिए और एक मिनट. हेलो, आप मेरा ले लीजिए. हाँ, ये एक मैं पूछ के आपको दे देता हूँ. अनुपम, what are your thoughts on the biggest NEET and JEE event up तक? यार फर्स्ट ऑफ ऑल करण, आप पाथ्स आर क्रॉसिंग क्वाइट अ बिट दीज डेज.
आई थिंक लग रहा है कि कायनात ने कुछ प्लान करके रखा है. नहीं बट नो आई लव इट. हु थॉट एजुकेशन कुड बी सो एक्साइटिंग एंटरटेनिंग एंड एंगेजिंग. मुझे एक्चुअली करण मेरा स्टूडेंट ईयर्स याद आ गया. आई डोंट नो इट्स बिकॉज ऑफ यू स्टूडेंट ऑफ द ईयर और बिकॉज ऑल दी स्टूडेंट्स ऑफ द ईयर. शुड आई शेयर एन एक्सपीरियंस? तो यार यू नो नॉट टू लॉन्ग अगो एक्चुअली मेनी मेनी ईयर्स अगो आपकी तरह मैं भी स्टूडेंट था एंड आई वॉज एन एवरेज स्टूडेंट. मतलब कैसे भी करके थोड़े बहुत मार्क्स आ जाते थे. फिर मैं US गया एंड आई फेल इन लव विद द एजुकेशन सिस्टम ओवर देयर. ऐसे लगा कि यहीं पे पढ़ाई करनी है और यहीं पे काम करना है, कुछ साल यहीं बिताने हैं. सो आई केम बैक और मुझे पता चला कि एंट्रेंस एग्जाम 2 महीने में है. राइट द नेक्स्ट एंट्रेंस एग्जाम वॉज अ ईयर लेटर. तो मुझे वो टाइम नहीं वेस्ट करना था. 2 महीने में कैसे क्रैक करूं आई हैड टू फिगर आउट. तो मैंने घर छोड़ के आई मूव्ड इनटू माय सिस्टर्स हाउस. आई लॉक्ड माय सेल्फ इन वन ऑफ हर रूम्स और 2 महीने मैंने कहीं नहीं देखा, सिर्फ पढ़ाई की. जस्ट केम आउट फॉर लंच एंड डिनर एंड समहाउ दिस एवरेज स्टूडेंट मैनेज टू क्रैक इट. ना ही मैंने बहुत अच्छा स्कोर पाया. आई गॉट अ स्कॉलरशिप विच आई नीडेड डेस्परेटली और उसके बाद मैं US गया और वहां से मैंने सब कुछ सीखा. जो भी मैं आज हूँ उसी के बदौलत हूँ. डू यू नो व्हाई? डू यू नो व्हाट वर्क्ड फॉर मी? एनीवन? नहीं. देखिए हार्ड वर्क मेहनत तो थी बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग वॉज हंगर. कि किसी भी तरह ये क्रैक ही करना है. तो नाउ दैट यू आर एट दिस स्टेज यू नीड टू बी हंग्री एंड फुली फोकस्ड. अभी संकोच का वक्त नहीं है कि करण को देख के सोच रहे हो कि मैं भी डायरेक्टर बन जाऊं, कार्तिक को देख के सोच रहे हो मैं भी एक्टर बन जाऊं. उसका वक्त आएगा. दैट इज लेटर. बट नाउ दैट यू साइंड अप ऑल यू हैव टू डू इज विदाउट एनी डाउट क्रिएट एन ऑप्शन टू गेट इन टू वेर एवर यू वॉन्ट टू. राइट? उसके बाद आप लो ना लो आपकी मर्जी है. तो एक ही सक्सेस मंत्र है बॉस, साइन अप. काफी लोग ने अनअकैडमी के लिए कर ही लिया है. शो अप मतलब कि कमिटमेंट रखें एंड स्टेप अप. कीप रेजिंग द बार गाइस. गुड लक टू ऑल ऑफ यू एंड या हाउ इंस्पायरिंग दैट इज योर 3 पॉइंट. आई लव्ड इट and I think I'm going to follow it, emulate it in my own life. That's amazing. Well, Anupam, we have 3 Unacademy learners jo yahan aapke liye pitch lekar aaye hain. Pitch? Yahan par chaak banaoge mujhe? I'll have to get into my avatar, Karan. Yes. Yeah? Absolutely. Let's do it. Chaak ki kursi hai kahin? Aapki hai. Achha, isse kaam chalana padega. Chaliye. All right. May I have the learners, please? Over to you, Anupam. Enjoy this interaction. Thank you. Oh, hello. Hello, Anupam sir. Sir, यार इतना पास आ रहे हो मुझसे डराओगे क्या यार? Sir, my name is Vikrant. Nice to meet you. Sir, मैं अरुण. यहाँ एक काम करो ना, यहाँ आ जाओ ताकि लोग people can see. ऐसे खड़े हो जाओ. Right? Facing the audience a little. ठीक है. Okay. Sir, मैं you मानसी बुरा. मैं अरुण. मैं मानसी बुरा. Nice to meet you, मानसी. बताइए. सर, हम तीनों नीट यूजी एस्पायरेंट हैं और करेंटली स्टडिंग इन एकेडमी सेंटर कोटा. अच्छा. सर, हमारा बचपन से ही सपना था दिल्ली एम्स जाना और एक अच्छा डॉक्टर बनना. सर, आज हम यहाँ अपने एम्बिशंस को पिच करने आए लेकिन बदले में हमारी मांग है आपकी मेंटोरशिप और गाइडेंस. भाई, मेंटोरशिप और गाइडेंस के तो बहुत सारे पैसे लगेंगे. लेके आयो? नो सर. नहीं. देखो यार, तुम्हारे सपने अच्छे हैं, बड़े हैं, आई लाइक इट. लेकिन ऐसे ही ले लिए क्योंकि डॉक्टर तो सबको बनना होता है बचपन में. मेरी बेटी को भी बनना है. उसी तरह आप भी डॉक्टर बनना चाहते हो, साइंस फॉलो करना चाहते हो. माँ बाप का प्रेशर है कि सच में कोई खासियत है तुम्हारे में, देखते हैं. सर, है ना? वी आर रियली इंटरेस्टेड एंड हमारा बचपन से ही सपना है डॉक्टर बनना. डॉक्टर ही क्यों, और कुछ क्यों नहीं? सर, हमेशा से ही सपना रहा हेल्थ केयर सेक्टर में कंट्रीब्यूट करने का. अच्छा, व्हाई हेल्थ केयर? सर, बिकॉज हेल्थ केयर इज द मोस्ट. सर, हमें सर्व करना था पीपल्स को. मुझे लगता है इसको क्लैरिटी है, तुम दोनों को क्लैरिटी नहीं है. नहीं है सर क्लैरिटी? कुछ लोग कुछ. चलो, सपनों की बात हो गई. ठीक है,
अपने आंकड़े बताओ, आप आंकड़ों पे आते हैं, आपके लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर क्या मार्क्स आए? सर लास्ट ईयर 596 मार्क्स थे और लास्ट क्वार्टर ऑन एन एवरेज 650 रह रहे हैं, जो कि पिछले साल से काफी इंप्रूव। वाओ, इज दैट गुड और बैड? मुझे पता ही नहीं। अच्छा है, इट इज वेरी गुड। और आपके? सर मेरे लास्ट ईयर 528 मार्क्स थे नीट में और अच्छा। लेकिन इस बार मैंने इम्प्रूव बहुत किया और 600 से 620 के बीच में एवरेज चल रहा है फिलहाल। क्या बात है। और आपका? तो मेरे लास्ट ईयर 580 थे पर इस बार मैंने इम्प्रूव करके ऑन एन एवरेज 640 है। बहुत अच्छे, आप लोग ना ही अच्छे मार्क्स ला रहे हो, आप तरक्की भी कर रहे हो मार्क्स लाने में, सो यू आर वर्किंग हार्ड। आप एक दूसरे को वैसे जानते कैसे? सर हम सेम क्लास में ही है। सेम क्लास में हो? यस सर। तो फिर पढ़ाई कैसे करते हो, इंडिविजुअली करते हो कि ग्रुप में पढ़ाई करते हो? सर हम मोस्टली अकेले करते हैं पर कई बार हम ग्रुप स्टडीज भी करते हैं। हाँ, ये देखिए एक ट्रिक क्वेश्चन था, क्योंकि ये जो ग्रुप पढ़ाई होती है ना, ये दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम है सर। बाकी ग्रुप्स मैं मेरे पेरेंट्स को भी करता था कि मैं ग्रुप पढ़ाई करने जा रहा हूँ, पढ़ाई के अलावा वहाँ सब कुछ होता है। आप भी करते होंगे बदमाशी? सर बाकी ग्रुप्स की तरह नहीं, बहुत फोकस्ड। अरे छोड़ो यार, काय का फोकस है, ऐवे ही फेंक रहे हो तुम। वो तो होता रहेगा ना सर, एक बार नीट तो क्लियर कर ले। सर पहले हम नीट क्रैक करना चाहते हैं, फिर तो वो होता ही नहीं। गॉसिप वगैरह नहीं होता है? नो सर, बिल्कुल नहीं। नीट करने के बाद करोगे? यस सर। तो एक बार एग्जाम क्लियर हो गया फिर उसके बाद छुट्टी? नो सर, भाई उसके बाद तो आरंभ है आपका। यस सर, वी विल स्टार्ट बट वी विल टेक अ रेस्ट फॉर अ बिट। अच्छा गुड। देखो यार, मैं ट्राई कर रहा था आपको थोड़ा टटोलने के लिए, लेकिन आपके तो मार्क्स भी अच्छे हैं, यू गाइस सीम लाइक आपकी एक अच्छा तालमेल भी है आपके लोगों के बीच में, एंड काफ़ी एम्बिशन भी है। तो मैं कहने वाला था कि मेरी इस चीज़ में एक्सपर्टीज़ नहीं है, बिकॉज आई डोंट नो मच अबाउट नीट, इसलिए मैं आउट हूँ, लेकिन मेरा दिल नहीं मान रहा है, बिकॉज माई हार्ट इज़ इन। तो क्या करें, ये तो भारी संकट हो गई। दिल को मना लो। हाँ, दिल को मना लो। दिल को मना ले यार, एक काम करते हैं, आपने इतने कमाल के पिचेस किए, आप इतने कमाल के लोग हो कि बिना अनअकैडमी को पूछे ही मैं एक अनाउंसमेंट कर देता हूँ, बाद में उनसे करवाते हैं। हाँ yes, sir. चलिए, एक 10 करोड़ का स्कॉलरशिप नहीं, 10 करोड़ का पूल अनाउंस कर देते हैं फॉर टॉप 1000 रैंक of JEE and NEET. Unacademy, क्या आप सपोर्ट करोगे इसको? All right, give up a big hand for Unacademy for willing to do this. और साथ में, not just that, but hold your breath, साथ में the top first rank will each get a scholarship of 1 crore each. Huge round of applause. There you go. Thank you guys. Aap sabko bahut bahut good luck. I wish you all the best. And to all of you, congratulations on Academy and Aram. And remember, you guys are in great hands. Main Roman aur Gaurav ko jab se unhone found ki company tab se janta hu. Aur unhone apni zindagi laga di hai to build a benchmark educational institution in India. तो मेहनत करते रहिए, sign up, show up and step up. Good luck guys. Okay, thank you. Thank you very much, sir. Thank you, Anupam. Thank you for that. All right, that am was I amazing. Done? Yes. Okay, bro. Yes, thank you. Thank you guys. Just everything you say and do is amazing. We're all fans. Thank you. Thank you again, Anupam. Everyone, there is a lot more excitement and surprises planned for all of you. We have some of the biggest YouTube influencers, a fantastic dance performance, and a very, very exciting and interesting roast coming up right after this. Kulu, over to you. Thank you, guys. Kulu, the stage is all yours. All right, you guys having a great time because the excitement is just building up.
We're going to keep the energy alive. And Kulu, my man, is here to rock thank the stage. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, sir. Thank you so Take much. Take over. Bilkul. God bless. चलो भाई मेन मेन अनाउंसमेंट हो गई, अब जरा करते हैं मेरी वाली बातचीत। सबसे पहले तो अनअकैडमी के एजुकेटर्स को मैं देख रहा हूँ, तुम लोगों को पढ़ाते भी हैं लेकिन तुम लोगों के मजे बहुत लेते हैं। आज ये लोग मेरे हाथ में आए, आज इनको हल्का सा अपन करेंगे रोस्ट। आर यू गाइज रेडी फॉर इट? एक बार ताली बजाओ या मैं कह रहा हूँ अनअकैडमी के फॉलोअर, तो जो एजुकेटर्स हैं उनको फॉलो कर करके तुमने उनके इतने भाव चढ़ा दिए हैं। वो क्लास में बच्चों को बोलते हैं कि अगर तुम लोग ढंग से सॉल्व करोगे तो शाउट आउट दूंगा। एक बार जरा एजुकेटर्स को बुला लें, गार्गी मैम, मोहित सर, हरेन सर एंड विनीत सर, बुला लें एक बार ताली। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हेलो, हाँ ये चल रहा है। तो भाई आ गए हमारे चारों, सबसे फेवरेट कौन है? आप लोग क्या क्या पढ़ाते हो एक बार बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। वैसे मेरे को पता है, सब लोगों के लिए चल रहा है माइक केमिस्ट्री, ये माइक चल रहा है। चल गया चल गया। बताए बताओ सर क्या क्या पढ़ाते हैं आप चारों, अपने अपने इंट्रोडक्शन दीजिए थोड़ा सा, फिर मैं आप लोगों से करूँगा बातचीत। ओके, तो मैं हूँ मोहित रैन, जेईई नेक्सस चैनल पर केमिस्ट्री की पढ़ाता हूँ। बिल्कुल, अभी ज़्यादा इंट्रोडक्शन दूंगा नहीं, अभी मैं दूंगा ना आपका इंट्रोडक्शन, मैं दूंगा चिंता मत करो। आई एम डॉक्टर गार्गी सिंह, मैं बायोलॉजी पढ़ाती हूँ। भाई हाँ, आई एम विनीत लुम्बा एंड आई टीच मैथमेटिक्स। क्या बात। मैं हरेंद्र सिंह परियार, हाँ जी, अन अकेडमी नीट इंग्लिश चैनल पर केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ और जयपुर ऑफलाइन में आई आई टी जे के लिए केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ। वाह क्या बात है सर। तो सबसे पहले गार्गी मैम से, आप लोग तैयार है ना रोस्ट के लिए? आप लोगों को कोई दिक्कत तो नहीं है पक्का? बिल्कुल, आप लोगों को स्टूडेंट्स जो हैं बुरा तो नहीं मानेंगे? ठीक है गार्गी मैम आइए, आप जरा आगे आएँ जरा। भाई गार्गी मैम, गार्गी मैम, हाँ जी माइक लेके आए, माइक लेके आए, आपसे बात कर लेते हैं। चल रहा है? हाँ भाई आवाज़ आ रही है? आई थिंक आ रही है। गार्गी मैम, मैंने सुना है कि आपके लेक्चर जो है आप बायोलॉजी पढ़ाती हैं, मेरे हिसाब से क्या पढ़ाते हो आप? बायो ही पढ़ाती हूँ। मैं कह रहा हूँ पीसीएम जिनने लिया हुआ है वो तीन तीन घंटे देखते हैं आपका लेक्चर, जिनको काम भी नहीं है। अच्छा हाँ मैंने देखे हुए दो तीन लेक्चर तो। आपने तो रोस्ट करने के लिए देखे होंगे। हाँ, रोस्ट करने के लिए देखे हुए, लेकिन इनके इनके वीडियोस पे अलग अलग कमेंट्स आते हैं। आप कमेंट्स दिखा सकते हैं क्या? हमारे पास कमेंट्स हैं, वरना मैं पढ़ के बताता हूँ। एक बच्चे ने कमेंट किया हुआ था कि मॉर्फोलॉजी पढ़ने के लिए आया था, अब मेरा ही दिल गार्डन गार्डन हो गया। मैं बता रहा हूँ आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ाने लगो मैम बच्चे चुनाव में खड़े हो जाएंगे। ये देखें आप, मॉर्फोलॉजी इन फ्लावर प्लांट सर्च करने आया था, अब मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया। क्या रिएक्ट करेंगे मैम इस कमेंट? मैं ये बोलूंगी कि गार्डन गार्डन हो गया तो ठीक है, लेकिन अगर 360 में से कम आया ना तो तुम्हारी गर्दन गई। ओ धमकी। एक और कमेंट था मैंने इनके लिए निकाल कर रखा था, एक और कमेंट, अगला वाला कमेंट कर सकते हैं। प्लांट सर्च किंगडम सर्च किया था और ये आ गया, बाकी सब सही है। भाई भूल चुका है, वीडियो पे आके अपनी दुनिया भूल चुका है, सब सही है। बताइए मैम क्या बोलना चाहेंगे आप? ये क्या है, मुझे समझ नहीं आ रही ये क्या है। चलिए थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। अब भैया विनीत सर आ जाए। भाई विनीत सर मैंने सुना है आप हर बार क्लास में ऐसा बोलते हैं कि मैंने तो पहले ही बोला था। तो मैं आपको एक बार बोलने का कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ सर, कि बोलने के लिए ना मुंह से आवाज़ निकलनी चाहिए, मन में बोलने से काम नहीं होता। आपके स्टूडेंट ने बोला कि सर बोलते नहीं है लेकिन जब हो जाता कहते मैंने पहले बोला था। इनके भी वीडियोज़ में बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, इनका कमेंट्स ये देखें साहब, ये इनका कमेंट नहीं है, ये शायद रिएक्शन वाले सर का कमेंट है। ये देखो इन लोगों को पता नहीं है, आगे बढ़ाओ जरा। ये हरेंद्र सर का कमेंट है, हाँ डांस, आप डांस करते हो? मैंने तो डांस किया ही नहीं भाई। आपने नहीं डांस किया ना, ये भी आपका कमेंट नहीं है। एक कमेंट और आगे बढ़ाओ, टीचर इज बेस्ट इन टीचिंग एंड इन अदर फील्ड्स। कौन सी फील्ड में अच्छे हो सर आप? सर टीचर क्या होता है ना, टीचर एक परसेंटेज होता है, बाकी एक्टर होता है। तो हम भी क्लास में, हाँ हम क्लास के एक्टर है, बस हमारी जो स्टेज है वो हमारा अनअकैडमी प्लस का प्लेटफॉर्म। कौन सा आपको, कौन सा टॉपिक पढ़ाने में आपको लगता है कि आपके अंदर का एक्टर निकल के बाहर आ गया? कोई भी टॉपिक हो, मैथमेटिक्स का हम जब मोटिवेट करते हैं तो वो जो एनर्जी आ जाती है, तो दैट्स रियली ग्रेट सर। मेरे को अगर आप इंटीग्रेशन पढ़ने के लिए मोटिवेट कर लोगे 30 सेकंड में, मैं मान जाऊंगा आपको। चलो सर इंटीग्रेशन, हाँ इंटीग्रेशन, मैं वो कभी समझ आया ही नहीं। इंटीग्रेशन बहुत ही सिंपल है, देखो अगर आपके पास कुछ क्वांटिटीज हैं आप उनको एड अप करना चाहते हैं ना, तो वही इंटीग्रेशन है। जैसे आपको पैसा कमाना है ना, तो आप क्या करेंगे, आप
थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में उसको एडअप करते रहेंगे ना, तो वो इंटीग्रेट होके पैसा बढ़ता रहेगा, राइट। तो वैसे इंटीग्रेशन जो है ना, वो मैथ्स के फंक्शंस होते हैं, तो वो बहुत इजी है, बहुत ही आसान है, आप इजीली कर सकते हैं। बस आपको क्या करना पड़ेगा, अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा और मेरे साथ पढ़ना पड़ेगा। क्या बात है, वाह भाई वाह, इंटीग्रेशन इतने पैसों के हिसाब से बता दिया, पैसों के हिसाब से। मैं सर अपने अगर आपको जेईई के मार्क्स बता दूंगा ना तो आप मुझे पढ़ाने से मना कर दोगे। गिव इट अप फॉर सर, एक बात आगे दोस्तों। अब आ जाए हरेन सर, आ जाए भाई आगे सर, आइए। कैसे हैं आप? आप भी केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, मैंने सुना सर आपके, आप रैप भी करते हैं पीरियोडिक टेबल याद कराने के लिए, केमिकल रिएक्शंस याद कराने के लिए वो गाने वाने बनाते हैं, तो क्या कैसे आपको आइडिया आया ये करने का? एक्चुअली इस फील्ड में वक्त बहुत हो गया, पिछले 26 प्लस ईयर्स से पढ़ा रहा हूँ, मैं थोड़ा स्लो हूँ, जल्दी नहीं आता किसी को भी, मेरी उम्र काफ़ी होगी 51 ईयर्स ओल्ड। तो अपना मेरी हेडलाइन ज्यादा कही हुई सर आपसे। हमारा दिन रात का काम सिर्फ बच्चों को जी उनके लिए कुछ ऐसा बनाना कि वो पढ़ने में अगर मीडियोकर भी है तो भी उनको हर चीज समझ में आ जाए। साइंस साइड तो साइंस साइड, आर्ट साइड भी है, तो केमिस्ट्री सिखाने का हम दम रखते हैं। मेरे को बच्चों ने बताया कि सर ने Na2 मतलब जो सोडियम 2 होता है उसका नाटू नाटू किया हुआ था एक्सप्लेन करने के लिए, उसके बाद ऑस्कर की मूर्ति ने इनसे माफी मांगी है हाथ जोड़ के। भाई इनका कमेंट देखिए सर, योर डांस इज फैंटास्टिक। डांस करते होगे सर आप क्लास में? डांस तो कंफर्मेशनल आइसोमेरिज्म मतलब मॉलिक्यूल्स अपने आप को स्टेबल करने के लिए वो मूव करते हैं। अच्छा, जिस डायरेक्शन में भी मूव कर सकते हैं करते हैं, उसी को हम लोग परफेक्शन के साथ डांस का नाम दुनिया में ले लेते हैं। अदरवाइज केमिस्ट्री के मॉलिक्यूल्स डांस करते हैं। मैं आपके स्टूडेंट एग्जाम दे रहे हैं, वो सोच रहे हैं ये वाले ठुमके पे रिएक्शन बताया था, ये वाले बताया था। थैंक यू सो मच। अब आ जाए सर, कौन बचे? मोहित सर बचे हुए हैं? मोहित सर हो गए? विनीत सर बचे हुए? कौन बचा हुआ है? सारे हो गए? नहीं, आप बचे हुए, रिएक्शन आप ही कराते ना उल्टे सीधे। हाँ, इनके क्लास में जाने से पहले आदमी स्टेशनरी नहीं जाता, वहाँ जाता हार्डवेयर की दुकान पे। हाँ सर, आप पहले ये बताओ कि आपने जेईई दी थी? हाँ मैंने, केमिस्ट्री के मार्क्स बताओ आप जरा। है केमिस्ट्री के मार्क्स सर? मैं टोटल याद है, 57 आए थे 3360 में से। अच्छा, कभी केमिस्ट्री का कोई भी फॉर्मूला याद हुआ आपको? Na+Cl। Na+Cl NaCl नहीं होता? नहीं रुक जाओ यार सर, मैं बहुत टाइम हो गया, मेरे को आता था एक टाइम पे। क्या एक फॉर्मूला आप मेरे को सिखा दो सर, एक फॉर्मूला? चलो सही है, Na+Cl माइनस करना। Na+Cl क्या होता है? Cl माइनस करना है, Cl नहीं छोड़ना है, नेगेटिव चार्ज भी लगाना ना पॉजिटिव के साथ साथ। सर आसान करने के लिए सर मुश्किल कर दिया सर ने। पहले ही मुश्किल किया हुआ था सर। सर के ऊपर एक कमेंट दिखाइए, सर का कमेंट है कि ये आप ये रिएक्शन के आइडियाज लेके कहाँ से आते हो? जो नए मैंने आपके शॉर्ट्स देखे, रील्स देखे, इतने सारे आइडिया लेके आते हो आप? क्रेजी एक्स वाई जेड। हाँ क्रेजी एक्स वाई जेड से ये देखें आपके उस पर कमेंट आया सर। रिएक्शन से पहले कभी पीछे हटता नहीं, तो आपको सर डर नहीं लग रहा होता जब आप वही हो ना दिवाली पे रस्सी में लगा के वहीं खड़े रहते हो? सच बताऊं तो ज्यादा डर लग रहा है रोज मेरे साथ। अरे नहीं सर, आपने केमिस्ट्री पूछ ली आके, मैं कुछ बोली नहीं। बताएं सर इस कमेंट पे क्या रिएक्ट करना चाहेंगे आप? ऐसा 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 कभी हुआ कोई ऐसा रिएक्शन किया जो आपको ही भरोसा नहीं था कि क्या हो जाए, या आपको आपकी केमिस्ट्री पूरा भरोसा रहता है? नहीं, मजा आता है। सबसे क्रेजी आपका रिएक्शन कौन सा वाला करवाया आपने जो वीडियो पे? बहुत नॉर्मल, वही सोडियम एक्सप्लोजन। सोडियम एक्सप्लोजन? हाँ वो काफी होता है, मोहल्ले को जगाने के लिए काफी होता है। मोहल्ले को जगाने के लिए काफी होता है? कैसे करते हैं सर मुझे सिखा दो, मतलब मैं कुछ काम नहीं। आपने जो फॉर्मूला बोला ना, हाँ, उसका Na+ जो आपने बोला था, जी जी जी, सोडियम को जब वाटर में डालते हैं तो वो Na+ बाहर आता है। हाँ। वो प्रोसेस ही इतना एक्सोथर्मिक होता है, वो विस्फोट के साथ बाहर आता है। देख आपको ऐसे ही समझा सकते हैं। हाँ मैं ऐसे ही समझ, मैं ज्यादा रिस्क नहीं ले सकता इनको। नहीं मैं ऐसे भी नहीं समझ पाया, लेकिन दोस्तों कोई भी करना मत, ये जो है ट्रेंड प्रोफेशनल्स हैं जो ये स्टंट्स करते हैं, बच्चों को नहीं करना ना ये सब। कर सकते हैं वो? हाँ नहीं नहीं आधा हाँ आधा ना बोल रहे हैं। गिव इट अप फॉर ऑल द एजुकेटर्स, एक बार तालियां बजाओ दोस्तों। नाइस नाइस नाइस। अब थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू। अब देखो सर ने टास्क की बात कर ली है, क्रेजी एडवेंचर्स की बात कर ली है, तो हमारे पास भाई साहब क्रेजी एक्स वाई जी भाई हैं जिनको हम स्टेज पे बुला के उनसे एक टास्क करवाते हैं जरा। वो जो है क्रेजी एक्स वाई जी, अमित भाई कहाँ हो? अमित भाई आसपास है क्या? आ जाओ आ जाओ आ जाओ, स्टेज पे आओ, स्टेज पे आओ, स्टेज पे आओ। क्या बात है, इनके लिए माइक दो भाई एक। वाह, हाँ भाई, हाँ अमित भाई, मैंने सुना आप अलग अलग टास्क करवाते हो, क्या कराते हो यूट्यूब पे भाई? भाई हम जो है कराते हैं चैलेंजेस, और आज यहां पर इसी स्टेज पे आप सब लोगों के सामने होने वाला है अब तक का सबसे बड़ा चैलेंज।
दोस्तों ये जो चैलेंज होगा ये होगा ₹10 लाख चैलेंज। तो आप लोग लाइव देखेंगे एक ऐसा चैलेंज जो हमारे चैनल्स में चलते हैं वैसा ही चैलेंज लेकिन अब तक का सबसे बड़ा ₹10 लाख का। और इस चैलेंज के लिए हमारे साथ में है दो खास टीम। पहली टीम को बुलाना चाहूंगा जो कि है टीम मिथ बैट। आ जाओ भाई। आ जाओ। आ गए भाई। दूसरी टीम का कैप्टन बुलाइए भाई। दूसरी टीम को बुलाना चाहते हैं। दूसरी टीम है टीम ट्रिगर्ड इंसान। ओहो, आ जाओ सर, क्या बात है। अरे आओ भाई आओ। ये फुलझड़ी खत्म हो गया आपके टाइम पे, कोई बात नहीं। कैसे हो भाई? आ जाओ। हाँ भाई अमित भाई, क्या करवाना चाहते हो इन लोगों से आप? भाई आप दोनों लोगों देख लूंगा तुझे। माइक मेरा ही, माइक दो यार। तू इतना लंबा घूम के क्यों आया पहले ये बता। सॉरी लंबा हो इसलिए मेरे को घूम के आना पड़ा। देखो इस चैलेंज में आप दोनों के लिए 5 चैलेंजेस हैं। हाँ ओके। है ना, 5 चैलेंज में से जो ज्यादा चैलेंज कंप्लीट करेगा वो टीम जीत जाएगी। ऑब्वियसली। ठीक है। तो स्टार्ट करें पहले चैलेंज के साथ। लेट्स गो। भाई पहला चैलेंज ये है कि आपको सेम नेम के मैक्सिमम पर्सन ढूंढने हैं, एक नाम के ज्यादा से ज्यादा लोग आपको ढूंढने हैं। अब वो कुछ भी हो सकता है। हाँ, पूरी ऑडियंस में से कोई भी आप ढूंढ सकते हो। सपोज आपका नाम मिथिलेश है तो आप मिथिलेश नाम का तो एक आदमी नहीं मिलेगा, इतना रेयर नाम। जितने ज्यादा मिथिलेश आप ढूंढ सकते हैं या कोई भी नाम हो तो वो जो है टीम विनर हो जाएगा। आपके पास टाइम है 90 सेकंड्स का, करें स्टार्ट। मैं स्टार्ट करें तो अब ये लोग करने वाले, इनकी टीम करने वाली है? नहीं, दोनों करने वाले एक साथ। अच्छा ठीक है। स्टेज पे लेके आएंगे जो जो सेम नेम के लोग होंगे। चलो ठीक है, हो जाए भाई। तो नाम तो दो इनको, कौन सा नाम चाहिए? एक एक नाम दे देते हैं। नाम तो इनको खुद को डिसाइड करना। चलो ठीक है, तुमको जो लगता है कि ज्यादा लोग उस नाम के मिल सकते हैं वो अपना अपना सिलेक्ट करो और जाओ ढूंढ के लाओ। नाम का कोई नहीं मिलेगा। मेरे आया दिमाग में। हाँ बताओ बताओ बताओ। ठीक है, स्टॉप वॉच चालू करें, करते हैं स्टार्ट इन 3 2 1 गो। अपना करना, मुझसे क्या पूछ रहे हैं भाई? टाइम स्टार्ट हो चुका है, 90 सेकंड्स आप लोगों के पास। जाएगा तो बहुत देर लग जाएगी। अमित, मैं तो अमित बोल रहा हूं। अमित और मोहित, रोहित, एक अमित इधर भी है अपना, ये मोहित सर, आप अमित एक मोहित अमित नहीं पर ज्यादा चाहिए ना, जीतने के लिए दो चाहिए। रोहित है कोई? शुभम। तो यहाँ पे अमित ढूंढ रहे हैं, शुभम ढूंढ रहे हैं। अरे तू हाथ खड़ा कर रहा है या नहीं कर रहा भाई? क्या मिले लोग कि नहीं मिले? ऐसे अमित, अमित कहाँ है भाई? किस नाम बचे? 40 सेकंड्स हो चुके हैं, 40 सेकंड्स बचे हैं आप लोगों के लिए। शुभम या रोहित? शुभम रोहित कोई भी नहीं है। अबे एक भी शुभम नहीं है क्या पीछे? दूसरा नाम देख लो भाई, शुभम रोहित को मत कर। तेरा नाम क्या था? अमित। अमित अमित भी नहीं है? इतने पुराने नाम दे तो कहाँ से आएगा कोई यार? आदित्य, आप लोग नाम चेंज कर सकते हो अगर चाहो तो। आदित्य कम ऑन यार, मैं ही हूँ तेरे साथ खड़ा। एक नाम भाई नहीं बोल, अमित अमित चूज किया है मैंने। लास्ट 15 सेकंड्स, 15 सेकंड बचे, दूसरे नाम का भी देख सकते हो। हो गया अभी अमन भाई, हमको लगा था स्टेज में भीड़ लग जाएगी, कोई भी नहीं आया भाई। राहुल, राहुल नहीं है ना, बस एक ही अमन है। अबे वैसे कोई भी आ जाता है हमको चेक करने वाले थे आधार कार्ड। बस आप लोग को इतना ही टाइम मिला था, आप देखते हैं कि कौन किस नाम से आए हैं। भाई आपने पता ही नहीं कौन किस नाम से है। निश्चय भाई आपने किसको बुलाया, कौन सा नाम? मैंने 3-4 नाम लिए थे, शुभम। नहीं नाम सेम होना चाहिए। एक नाम बोलो, ये क्या तरीका है? एक नाम के ज्यादा से ज्यादा लोग होने चाहिए। स्टार्टिंग वाला था वही लेते हैं, चीटिंग नहीं। स्टार्टिंग वाला। ये खुद का ही नाम भूल गए कि किसको बुलाया यार। मैं भी अमित ही ले रहा हूँ, स्टार्टिंग वाला ही लेंगे। आपने किसको बुलाया? अरे अपना एक नाम शुभम बोलो ना, शुभम रहो तो अपने नाम पे। हाँ शुभम वाले कितने भाई? शुभम कितने? आगे आ जाओ शुभम। हाँ तो आगे जाओ, एक ही है। आपने किसको बुलाया? अमित। अमित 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 कितने भाई आ गए? काउंट होंगे अमित कितने आ गए? ये नहीं होंगे, एक ही अमित है। एक अमित और एक शुभम, टक्कर होगी लो। नहीं तो मैं भी तो मैं काउंट क्यों नहीं होऊंगा? हाँ आप काउंट ड्रॉ हो गया, वो तो मैं डिसाइड करूँ ना कि मैं काउंट होऊंगा या नहीं होऊंगा। ये खुद अमित भाई है भाई, नहीं होगा भाई। मैं अमित हूँ भाई। नहीं आप गेम खिला रहे हो तो उससे क्या फर्क पड़ता है, इन्होंने दिमाग लगाया ना। हाँ तो गाइस इसीलिए पहले चैलेंज के जो विनर है वो है अमित बैट।
यार मजा नहीं आ रहा भाई, कोई तालियां वालियां बजाओ, हल्ला करो थोड़ा सा यार। नहीं अभी भी कम है जोश, एक बार फिर से जोरदार तालियां हो जाए भाई। सेकंड जो चैलेंज है आप लोगों के लिए वो है कि आप दोनों को एक काम करो, आप इधर आ जाओ, आप दोनों को इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के नाम जो है वो बताने हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आप बताएंगे, एक आप बताएंगे। गैजेट इलेक्ट्रॉनिक चीज होनी चाहिए। एक मिनट, ये सेना को भेज देनी चाहिए जो इतनी सारी इकट्ठा करी। नीचे चले जाए दोस्तों, वापस धन्यवाद, बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच। इतने लोग आए लेकिन उसमें दो ही आए, ये लोग सब फालतू में। चलो भाई गेम चालू किया जाए। तो आपको इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के नाम बताने, एक आप बोलोगे एक ये बोलेंगे, जो अटक जाएगा वो हार जाएगा। ठीक है, वेरी इजी। हां लेट्स गो, करते हैं स्टार्ट। लेट्स गो, चलो गो। माइक, लैपटॉप, वॉच, कंप्यूटर, हेडफोन, वॉच, स्पीकर। वॉच रिपीट हो गई, चलो कोई बात नहीं। स्मार्ट, अच्छा मैंने बोला, मैंने इसका सुना नहीं। चलो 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 एक बार और, 1 2 3 स्टार्ट। स्पीकर, हेडफोन्स, लाइट्स, पंखा है नहीं भाई, स्क्रीन, पंखा है ही नहीं पंखा। चलो हाँ स्क्रीन, हाँ स्क्रीन। जीत गया, तू जीत गया, जीत गया। मैं हार मान, हार मान ली गई दोस्तों। भाई निश्चय भाई ने हार मान ली है, और इसी के साथ में दो जो चैलेंजेस हैं वो जीत चुके हैं मिथपैट भाई। अब अगर इनको ये 10 लाख रुपए का चैलेंज जीतना है तो सिर्फ एक और चैलेंज जीतना है भाई। यू आर वेरी क्लोज, और आपको करनी पड़ेगी बहुत सारी मेहनत। ओके, क्योंकि 10 लाख रुपए आपसे 3 चैलेंजेस दूर है और तीनों के तीनों आपको हिट करने पड़ेंगे। ठीक है, बढ़ते अगले चैलेंज की तरफ। ऑडियंस में से कोई भी 3 लोग 3 वर्ड्स देंगे और उन 3 वर्ड्स का यूज करके आपको कोई एक स्टोरी बनानी है, कोई कहानी बनानी है। ठीक है, तो मैं चाहता हूं एक माइक जो है वो ऑडियंस में चला जाए, और कोई अपना हाथ उठाना चाहेंगे जो कि कोई रैंडम नेम देना चाहते हैं, प्लीज नाम देना। हाँ यहाँ भाई, इनको माइक दो भाई कोई। हाँ जी माइक दीजिए, कोई दे सकता। मैं ही चला जाता, मैं जाता हूँ। हाँ जी कुल्लू भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर हेल्पिंग अस। चले भाई, आ गए हमारे पहले कंटेस्टेंट। हाँ भाई क्या देना चाहते हो? कुछ भी रैंडम भाई, कुछ भी ऐसी चीज बोलो जिससे कुछ कहानी बन सकती है। मिथ पैट के लिए काजू कतली लाली, काजू कतली और लाली मिथ पैट भाई। वाह वाह क्या वर्ड दिए भाई, वाह वाह वाह। अरे मतलब इसके लिए आ गया, मैं भी इसी से बना दूं। नहीं, आपके लिए दूसरा लाऊंगा मैं वर्ड। तो जब तक आप कहानी सोचो, जब तक हम इनके वर्ड्स लेते हैं। तो मैं सुना देता कहानी यार भाई। हाँ दूसरा वर्ड कौन देगा भाई? 3 वर्ड्स हमको निश्चय भाई के लिए चाहिए। उस साइड से लूंगा, किसी से कौन देना चाहता है? उस साइड से लेते हैं, सर देना चाहते हैं भाई। रुक जाओ कुल्लू भाई, थोड़ा पीछे प्लीज। क्या? हाँ हाँ बताए सर। पहला वर्ड है भाग, दूसरा डी, और तीसरा है बॉस। क्या लाली क्या शब्द है? थोड़ा सा यार अमित भाई आपको समझ जाना चाहिए यार। नहीं उनको नहीं समझ, निशे भाई नहीं समझ आया, सुना ही नहीं दिया। हाँ वो हम लोग सुनना नहीं चाह रहे, और किसी से मांगते हैं। और कौन देना चाहेगा भाई, कौन देना चाहेगा? अच्छा दे दिया भाई। हाँ बता भाई। लड़की लड़का और IIT, लड़की लड़का और IITN। ओ ये बढ़िया भाई, ये बढ़िया था भाई। लड़का IIT, ठीक है ठीक है। तो अब जो है मिथिलेश भाई, शब्द नहीं समझे, काजू की मेरी स्टोरी यार, इसने अभी तक नहीं सोची भाई। कुछ भी कहानी बनाओ, काजू कतली, काजू कतली लाली, काजू और कतली एक शब्द होता है, काजू कतली और लाली, काजू कतली के बारे। अरे काजू और कतली दो दोस्त थी, उनके बीच में एक लाली नाम की तीसरी लड़की आ गई और उनमें लड़ाई हो गई। आपको नहीं सुनानी भाई, आप हार जाओगे, तीसरा भी पहले दो हार चुके हो। काजू और कतली दो दोस्त थी, उनके बीच में लाली नाम की एक लड़की भाई थी। ये पहला कंटेस्टेंट मैंने ऐसा देखा है जो कि खुद हारने के लिए तैयार बैठा है। अच्छा कहानी चालू हो गई क्या? हाँ हाँ मेरी हो गई। रुको एक मिनट भाई, मैं एक मिनट बताता हूँ, क्योंकि इनकी टीम जो है हल्की पड़ रही दोनों की। हमारे पास बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनको स्टेज पे बुला लेते हैं और वो भी हमारे साथ इस गेम में पार्ट लेंगे। आ जाओ भाई सारे इन्फ्लुएंसर्स जितने भी हमारे पास हैं, एवरीबॉडी कम ऑन स्टेज। या आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कम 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 ऑन स्टेज। इन्हीं लोगों से ले लेना चाहिए था सजेशन। नाइस, कम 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 आ गए। चलो भाई okay. आप लोग कौन कौन सी टीम चूज करना चाहते हो? एक टीम चूज करके अपने साइड हो जाओ जल्दी। हाँ हाँ भाई, जो जीतने वाली टीम है उनके साथ कोई नहीं भाई, क्या सारे लोग ट्रिगर्ड भाई के पास आ गए। अच्छी बात है भाई, 10 लाख कम लोगों में बटेंगे भाई। नाइस, मैं इस साइड खड़ा हूँ। चलो हो गए सिलेक्ट हो गया। अब बताओ जीतने वाली टीम है उसको मिलेगा 10 लाख, तो आप देख लो किसको कौन सी टीम लेनी है। अरे करे स्टार्ट करे, चलो स्टार्ट करो, स्टोरी वाला स्टार्ट करो जल्दी।
एक लड़की थी दीवानी सी जिसका नाम था काजू कतली. एक लड़के पे वो मरती थी लेकिन उस लड़के को आईआईटी जाना था. ओके. फिर वो लड़का आईआईटी चला गया और उसको लाली मिल गई. और फिर लाली के साथ वो निकल लिया, काजू कतली अकेली रह गई और फिर उसकी कहानी अधूरी रह गई. और ओहो वाह वाह वाह, इसकी भी स्टोरी हो गई. वाह बहुत बढ़िया भाई. भाई आप लोग ध्यान से सुनो क्योंकि इस राउंड के विनर का फैसला ऑडियंस करेगी. ठीक है, तो आप बताएंगे किसकी कहानी अच्छी थी. मित्र भाई प्लीज आपकी कहानी. छह शब्द यूज करना बनानी है. नहीं नहीं, तुझे तीन ही करने थे, मैंने तेरे भी तीन कर दिए भाई साहब. एक्स्ट्रा मार्क्स तो कर लिए. आप अपनी कहानी बताओ. आप अपने तीन शब्द तो बनाइए. हां बनाओ. वर्ड्स से तो बहुत लोग बना सकते हैं. क्या था मेरे वर्ड्स? काजू कतली और लाली और क्या था? लाली. एक लाली, काजू कतली और लाली. हां चलो मैं ऑन द स्पॉट बना रहा हूं. मुझे कुछ एक लाली नाम की लड़की थी. हां वो नहीं थी पतली, क्योंकि वो पतली नहीं थी, उसको डाइट करना था, इसलिए वो खा रही थी काजू. ओके. काजू खा के वो अपने घर पे कटली. वाह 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 वाह. ठीक है भाई, दोनों कहानियां हो चुकी हैं. मेरे साथ अलग स्टोरी है, वो एंड में क्रिस्टोफर नोलन. अब रोट एक जितवा दो वरना 3-0 हो जाएगा. चलो भाई आप लोग बताएंगे. जो लोग ट्रिगर्ड इंसान के साथ है स्टोरी में प्लीज हाथ उठाए. एक बार चिल्ला दो थोड़ा सा. मेक सम नॉइज. क्रिस्टोफर नोलन का स्टोरी था, एंड समझता नहीं है. जो मिथिलेश के साथ है वो हाथ उठाए. वो कट एक भी नहीं. ले ले कोई शांति हो गई. ले चलो भाई, पहला राउंड ट्रिगर्ड इंसान जीत चुके हैं यहाँ पे. तो अब स्कोर हो चुका है 2-1. ठीक है साहब, ये क्या, ये तो चैट है. अच्छा चैट की देनी चला दी. चलो भाई अगला टास्क बताओ अमित भाई. अब फोर्थ राउंड आने वाला है. अब थोड़ा सा बराबरी सी हो रही है, लेकिन फोर्थ राउंड मैं नहीं देना चाहूंगा. फोर्थ राउंड में जो चैलेंज है वो आपको देंगे गौरव तनेजा AKA फ्लाइंग बीस्ट. भाई ये पुशअप. हाँ जी सर, आप प्लीज स्टेज पर. कितना आता है पुशअप्स? पुशअप्स का आइडिया क्यों दे रहा हूं उनको? सॉरी उनका भाई सर प्लीज. एक चैलेंज जो चौथा है हमारे दोनों कंटेस्टेंट को. आप तीन पुशअप्स नहीं, पुशअप्स नहीं, पुशअप्स नहीं सर, पुलअप्स बोल दो. यहाँ पे बारी नहीं है, कैसे मारूंगा? कहाँ चढ़ेगा, यहाँ उधर के चढ़ेगा. पुशअप्स नहीं बस. क्या चैलेंज दूं मैं, मतलब इन तगड़ा चैलेंज दे दूं? हाँ मुझे लग रहा है हल्के हल्के चल रहे हैं. नहीं नहीं तगड़ा तगड़ा दे दो. आप IITian हो ना, आप IIT का कोई भी क्वेश्चन पूछो. ट्रेन स्पीड से जा रही है, फिर ट्रेन रुकती है, फिर बच्चा बाहर कैसे गिरता है, फिर उसका इनर्शिया. इससे काइनेमेटिक्स का पूछो अभी, मुझे समझ रहा है. बच्चे क्यों मैच दिखाना चाहता है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. तो मैं ये चैलेंज देता हूँ जो भी हमारी लाइव ऑडियंस देख रही है उनके लिए, क्योंकि ये लोग तो कुछ खास कर नहीं रहे. जो लाइव ऑडियंस है वही बता दो भाई. इन दोनों में से चैट में अगर स्पैम कर दो मिथ बैट ओपी या ट्रिगर ओपी, जो स्पैम होगा भाई उसको जितवा देंगे हम. ऐसे ही फ्री का. कम ऑन चैट. बंद ही कर दिया चैट, बंद कर दिया. अच्छा है, अच्छा है, चली गई चैट. ट्रिगर्ड इंसान हट जा, हट जा, हट जा, हट जा. ट्रिगर्ड ओपी चल रहा है भाई. हाँ ठीक है ठीक है ठीक है. हेलो चैट चैट करेगी हमारा. ये जो चैलेंज है ये ऑडियंस के लिए है जो लाइव देख रही है अभी. आप सब लोग जल्दी से इस कमेंट बॉक्स को भर दो, आप जिसको जिताना चाहते हैं उसके नाम से. और अभी सर इसका जो फैसला वो भी आप ही करके जाओगे. आप ही करके जाओगे. मिथ पैट लेफ्ट द चैट. मिथ पैट जीत गया. मिथ पैट जीत गया. मिथ पैट लेफ्ट द चैट. मिथ पैट ओपी कर दो यार गाइस. सब मिथ पैट ओपी लिख रहे हैं. मिथ पैट या ट्रिगर्ड इंसान? मिथ पैट, मिथ पैट. एक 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 नहीं, अभी मिथ पैट शुरू हो गया. मिथ पैट शुरू हो गया. देखो देखो ये तो ज्यादा ट्रिगर्ड इंसान दिख रहे हैं. सही बताऊं तो नहीं यार, मेरे को तो मिथ पैट दिख रहा है. गाइस जल्दी से कमेंट करो सब लोग, हम लोग देख रहे हैं लाइव आपकी चैट से यहाँ पे. चलो भाई 60 सेकंड्स का टाइम है. 60 सेकंड में आपका डिसीजन दे दो किसको जितवाना है आपने. जीत आज ओपी की. ये चैलेंज अच्छा नहीं है यार. ट्रिगर्ड इंसान बहुत ज्यादा है सर, बहुत ज्यादा कमेंट्स हैं. सोनू ने कहा है मिथ पैट ओपी. अरे क्रेजी XYZ के भी आ रहे हैं बीच बीच में. मिथ पैट ओपी, मिथ पैट ओपी. हाँ हो गया गाइस, जीत गए निश्चय. क्या हम चैट बंद कर सकते हैं प्लीज प्लीज? सबसे इंटरेस्टिंग राउंड मुझे लगता है यही वाला हुआ है. ये स्टोरी वोरी सुना रहे थे एक घंटे से. विनर मैं अनाउंस कर दूं, तो जो इस राउंड का विनर होगा ओवरऑल विनर है वो. हां जी हां, ओवरऑल विनर है. इसके बाद एक टास्क और, एक टास्क और है. टू ऑल हो जाए. ओवरऑल विनर नहीं है इस राउंड का विनर. बताओ इस राउंड का विनर है भाई ट्रिगर्ड ओपी. ट्रिगर्ड ओपी. मुझे लगता है ट्रिगर्ड इंसान की जो कहानी है वो लोगों को ज्यादा पसंद आ गई हो सकता है, और इसीलिए लोगों ने वोट कर दिया ट्रिगर्ड इंसान को ज्यादा. काजू कतली थी ना.
मिस पैट भी कट ली और अब पता है चैलेंज मजेदार हो चुका है, 2 vs 2। आप दोनों दो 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 राउंड जीत चुके हो, अब लास्ट राउंड है। जो इस राउंड का विनर होगा वो 10 लाख रुपए जीत जाएगा, ठीक है? तो लास्ट राउंड जो है वो आपके लिए एक पहेली है और वो मैं पूछूंगा आपसे। लेकिन अगर आप लोग अनअकैडमी स्पॉटलाइट चैनल देखते हैं तो आपके लिए बहुत इजी रहेगा इसका आंसर बताना। हमेशा देखता हूं, सब्सक्राइब भी किया सब। तो एक पहेली है, मैं सोच रहा हूं कि थोड़ा सा गेम घुमा देता हूं। आप ये दोनों जवाब नहीं देंगे, इनकी टीम में से कोई एक बंदा जवाब देगा। इनकी हार जीत टीम मेंबर पे डिपेंड करती है। हाँ, टीम मेंबर भी तो कुछ करें। हाँ, आपकी टीम किधर है? इधर है ना भाई, आप इधर। क्या पहेली पूछनी है ना? टीम में से कोई सबसे दावेदार आदमी भेजो आगे, एक वहां से जो पहेली सॉल्व कर पाए वो आ गए। इधर से एक दावेदार भेजो, कॉन्फिडेंट इस टीम में, आगे आ जाए वो। कोई भी नहीं कॉन्फिडेंट है, जो भी सबसे कॉन्फिडेंट है आगे आ जाए। भाई देखो, जो हारेगा पूरी जिम्मेदारी उस पर होगी। जाओ आगे, सिर्फ आप में से भी आगे आ जाओ। कौन बताएगा आंसर? ठीक है, आपको हैंड रेस करना है, हाथ उठाना है, बोलना कुछ नहीं है। ठीक है, जो पहले हैंड रेस करेगा उनसे पूछेंगे। हाथ ऊपर कर, ठीक है? ये सवाल लिटरली 10 लाख रुपए का सवाल हो चुका है भाई। क्वेश्चन, एक पहेली है, एक पहेली है। पहेली ये है, बहुत ध्यान से सुनना, दोबारा नहीं बोलूंगा किसी को भी। ठीक है, शनिवार का दिन था, चोर चोरी करके भाग रहा था रोड पे बाइक लेके। चोर की जो बाइक है उसकी बाइक की पीछे की हेडलाइट फूटी हुई थी और पुलिस जो उसका पीछा कर रही थी उसकी गाड़ी की आगे की हेडलाइट फूटी हुई थी। वो पुरानी गाड़ियों में गोल वाली हेडलाइट आती थी, शीशे वाली, वो फूट गई थी। ठीक है, अब पुलिस को चोर का नंबर नोट करना है बाइक का। ठीक है, वो कैसे करेगा? करेगा नहीं, क्योंकि वो भाग नहीं, हाथ उठाना है पहले, क्योंकि वो भाग रहा है ना। हाँ, आप आंसर दे रहे हो? हाँ, मैं दे रहा हूँ, हाथ नहीं उठाया, क्योंकि वो भाग रहा है ना, वो बाइक पे तो है ही नहीं, चोरी करके भाग रहा है वो। बाइक पे भाग रहा है, ओवर स्मार्ट। अनअकैडमी स्पॉटलाइट पर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका ऑलरेडी। शनिवार का दिन है, इतना याद रखो, 50 रुपए काटो इनके। हाँ, शनिवार का दिन है, तुम लोग वो क्लू भूल रहे हो, शनिवार का दिन है। हाँ भाई, बताना चाहते हैं कुछ? शनिवार के दिन क्या वो प्रोसेस कर रहा है भाई? वीकेंड होता है। क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा, आप बताइए। सुना इन्हें बोला कि हम तो खेल रहे हैं। देखो याद है, पहले इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था, बहुत ध्यान से सुनने वाली चीज थी। आप रिपीट कर दो। नहीं, मैं बता देता हूँ, शनिवार का दिन है, चोर चोरी करके भागा, बाइक पे भागा, हेडलाइट फूटी हुई है, पीछे पुलिस आ रही है, पुलिस की आगे वाली लाइट फूटी हुई है, तो अब वो कैसे देखेगा, कैसे नंबर नोट करेगा? ऐसा कुछ था, दोपहर हुई है शायद, पुलिस को चोर की बाइक का नंबर नोट करना पड़ेगा। अरे, कैसे करेगा वो? मेरे को पता चल गया, क्योंकि चोर तो आगे भागेगा ना, पुलिस तो पीछे होगी। हाँ, लेकिन तो बैकलाइट, चोर की बाइक की पीछे की बत्ती फूटी है और पुलिस की गाड़ी की आगे की हेडलाइट फूटी है। यस, टॉर्च जला देगा ना पुलिस जो है। टॉर्च नहीं है, जब हेडलाइट जला सकती है, और जो बैकलाइट होगी वो उससे देख सकती है। पुलिस रिवर्स में गाड़ी चला सकती है और जो बैकलाइट है उससे देख सकती है। रिवर्स में कैसे चलाएगा? चलो, पुलिस की गाड़ी की भी सारी लाइट फूटी है, चोर की गाड़ी की भी साइड लाइट फूटी है। अरे तो ठीक कराओ ना एक बार। अरे स्ट्रीट लाइट पर आंखें तो खुली हुई है ना, पर वो सुबह है ना, शनिवार की सुबह है भाई। सुनो, तुम दोनों ने अगर आंसर नहीं दिया, गौरव भाई को आ गया भाई, लड़ाई हो चुकी है स्टेज पे यहाँ पे। मेरे को पता, शनिवार का दिन है, रात थोड़ी है। हां, मैं भी वही बोल रहा हूं। गाइस, यहां पर टीम विनर इंसान है, उन्होंने दिया सही जवाब कि शनिवार का दिन था। दिन में तो बिना लाइट के भी सब दिखता ही है, सूरज की रोशनी इतनी होती है। अच्छा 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 अच्छा, लड़ो नहीं, लड़ो नहीं, रुक जाओ सब, शांति शांति भाई, शांति हो जाओ सब। अच्छा, जिसको हम अनाउंस करेंगे विनर, अनाउंस करने से पहले हमारे पास एक और फाइनली सरप्राइज है आप लोगों के लिए। उसके लिए मैं अनअकैडमी एजुकेटर्स को स्टेज पे बुलाना चाहता हूँ। अनअकैडमी एजुकेटर्स, प्लीज कम ऑन स्टेज एंड सरप्राइज दे दो हम सब लोगों को। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम लोग लड़ना पीछे कंटिन्यू करते रहो। आओ भाई, हाँ सर, लोग क्या सरप्राइज लाए हो हम लोगों के लिए, बताइए सर। आप लोग भी आई आई टी जेई या नीट का ही कुछ अनाउंस करने के लिए आए हैं क्या? नहीं तो और काहे के लिए हम लोग सब आए हुए यहाँ पे, ऑफ कोर्स उसी के लिए आए हैं, बताओ सर। नहीं नहीं, मतलब अनअकैडमी हमेशा से सिर्फ एक कैटेगरी पे नहीं है, सारी और भी ऐसे एग्जाम्स हैं इंडिया के, तो हम लोग स्पेशली ऐसे एग्जाम्स को रिवील करने आए हैं जो और भी अलग अलग फील्ड्स में आफ्टर ट्वेल्थ के बाद बच्चों के लिए ऑप्शंस में हो सकते हैं या ग्रेजुएशन में। तो अनअकैडमी का सपना हमेशा से रहा है कि हर एक कोने में, हर एक भारत के हर एक कोने में पहुँचे, वो हर एग्जाम के तरीके से
हर तरीके से पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए आज हम और भी एग्जाम्स की कैटेगरी में कुछ बहुत बड़ा रिवील करने वाले हैं। सो सर से शुरू करेंगे। मित्रों, एस जयशंकर, अजीत डोवाल, किरण बेदी, इन तीनों में क्या कॉमन है? इन तीनों ऑफिसर्स ने यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम क्लियर की थी। ये आईएएस आईपीएस ऐसे करियर्स हैं जहां आपके एक सिग्नेचर या एक डिसीजन से आप लोगों के जीवन में काफ़ी बदलाव ला सकते हैं। हालांकि इस कठिन परीक्षा को पास करने के लिए हमेशा मेहनत, अनुशासन और सही मार्गदर्शन यानी प्रॉपर गाइडेंस की, जो अन अकेडमी पिछले कई वर्षों से अपने लर्नर्स को प्रोवाइड कर रहा है। आवर मिशन इज टू हेल्प, गाइड एंड मेंटर आईएएस एस्पिरेंट्स फ्रॉम अक्रॉस द कंट्री प्रिपेयर फॉर द मोस्ट ल्यूक्रेटिव करियर ऑप्शन विद इंडियाज टॉप एजुकेटर्स। यू मे बी अ हिंदी मीडियम एस्पिरेंट और एन इंग्लिश मीडियम एस्पिरेंट, वी प्रॉमिस टू टीच यू स्ट्रिक्टली अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ दिस एग्जाम, नथिंग मोर नथिंग लेस। ट्रस्ट अस विद योर आईएएस प्रिपरेशन एंड टुगेदर लेट्स क्रैक इट। Finance, it is the lifeline of all the businesses. And who is the backbone of this financial sector? CA. बहुत सारे बच्चे CA का सपना देखते हैं, but हम इस सपने को साकार करते हैं Unacademy में, जहां पर आपको मिलेंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स, इंडिया के नंबर वन प्लेटफॉर्म पर, जो कि है Unacademy, delivering best in class results. Join us today for your CA preparation. Let's crack it. I am Anil Khanna. I belong to the 1981 batch IPS. After becoming an IG, I decided to put in my papers and start teaching law. God has been kind, and I've been able to make the destiny of 500 judicial officers all over the country. Police mein aane se pehle mujhe lagta tha sari power police ke paas hoti hai. Par police mein aane ke baad pata chala ki sari power judiciary ke paas hoti hai. एक छोटा सा जुडिशियल मैजिस्ट्रेट किसी भी बड़े से बड़े आदमी को एक समन्स के साथ बुला सकता है। जुडिशरी आज के दिन में सबसे कॉवेटेड पोस्ट है। आई ज्वाइन Unacademy अबाउट 3 years बैक एंड माई जर्नी हैज बीन एक्सेलरेटिंग। कम एंड ज्वाइन दिस बैंड वैगन ऑफ सक्सेस, लेट्स क्रैक इट। हाय एवरीवन, ऑल द खूबसूरत पीपल आउट देयर, जामनगर की वेडिंग किस किस ने देखी थी, अंबानी वाली? जल्दी से हाथ उठाओ। टीवी पर ही सही सबने देखी, राइट? उस लेवल पे बिजनेस किसको किसको करना है? बिल गेट्स। अच्छा, अनुपम मित्तल को वी ऑल एडमायर, राइट? हाउ मेनी ऑफ अस वांट टू बी लाइक अनुपम मित्तल? गो ऑन गाइस, टेल मी नाउ, हाउ मेनी ऑफ अस वांट टू बी लाइक अनुपम मित्तल? उसके लिए करना क्या होता है? वी नीड टू डू MBA, बट अनुपम मित्तल की तरह वी डोंट नीड टू गो टू बॉस्टन फॉर दैट। यू जस्ट नीड टू कम टू अस। Announce the category CAT, C-A-T, that is Common Admission Test, and that gives you an option to do MBA. Guys, you cannot compromise on your preparation. You have to come to us because we give you the best educators of the country. I'm Shapana Shahab. I teach English for CAT. That leads you to MBA and the best IIMs of the country. And I have here. And I'm Raman. Main bachchon ko train karta hu for Quants and LRDI. Aur baaki abhi next. Yeah. इंडिया के लाखों लर्नर्स का सपना होता है आईआईटी में पहुंचना। गेट का एग्जाम एक दूसरा मौका देता है आईआईटी में पहुंचने का, अपने सपनों को साकार करने का। इसके साथ साथ अगर आप गेट का एग्जाम क्रैक करते हैं तो आप महारत्ना पीएसयूज एज ऑफिसर भी ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy पर गेट मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, डीए एंड केमिकल की बेस्ट टीम है। Unacademy पर इंडिया के टॉप एडुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं। तो अगर आप गेट 2025-26 के एस्पिरेंट्स हैं, क्रैक करना चाहते हैं, तो आ जाओ Unacademy पर, मिलकर मेहनत करेंगे, मिलकर फोड़ेंगे। लेट्स क्रैक इट। बुझी क्षमा भी जल सकती है, मुश्किलों से कश्तियां भी निकल सकती है। बुझी क्षमा भी जल सकती है, मुश्किलों से कश्तियां भी निकल सकती है। हो के मायूस यू ना अपने इरादे बदल, ऐ मेरे दोस्त, आपकी जिंदगी अब भी बदल सकती है। और ये जिंदगी बदलेगी कैसे? विद द बेस्ट कंटेंट एंड अफोर्डेबल प्राइस। बेस्ट कंटेंट तो था ही, बात करते हैं अब प्राइस की। दोस्तों, Unacademy पर सिर्फ यूपीएससी नहीं या सीए नहीं,
बैंकिंग नहीं, जुडिशरी नहीं, गेट नहीं, कैट नहीं, सारे के सारे आपके कैटेगरी के अंदर फ्लैट 50% ऑफ मिल रहा है। तो खाली सोचने से कहां मिलता है? ओहो, खाली सोचने से कहां मिलता है? तमन्नाओं के शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए। थैंक यू, थैंक यू। क्या बात है भाई, क्या बढ़िया अनाउंसमेंट है। थैंक यू सो मच एवरीबॉडी, थैंक यू सो मच ऑल द एजुकेटर्स फॉर कमिंग ऑन स्टेज। थैंक यू सो मच, थैंक यू। आप लोग जाइए, हम लोग अपने विनर अनाउंस करें। थैंक यू सो मच, आगे आ जाओ भाई टीम वाले वापस। चलो चलो भाई, इंतजार की घड़ी है, ज्यादा टाइम नहीं लेना। अमित भाई विनर बताने जल्दी से। बिल्कुल भाई, अब करते हैं विनर का नाम अनाउंस। हाँ जी, इस चैलेंज का विनर वैसे तो सभी को मालूम ही है। दुक दुक। इस चैलेंज के विनर हैं टीम ट्रिगर्ड इंसान। कांग्रेचुलेशंस, मतलब इतनी अच्छी लीड लेने के बाद भी इतना खतरनाक कमबैक किया इन्होंने। दो राउंड हारने के बाद में अगले तीनों राउंड जीत गए और विनर बनकर इसी के साथ 10,00,000 रुपए जो हैं वो मिलते हैं टीम ट्रिगर्ड इंसान को। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। आप क्या करना चाहेंगे 10,00,000 रुपए में, क्या क्या लेंगे? 10,00,000 हमने डिसाइड किया था कि कोई भी जीते वी विल बी गिविंग टू द अंडर प्रिविलेज्ड फॉर देयर एजुकेशन एंड ऑल। अरे क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे भाई, तालियां हो जाए। हम भी शॉक हो गए यार, हमने देखा गाड़ी, somebody won a car and then दुबई ट्रिप एंड ऑल दैट, सो वी आल्सो फेल्ट लाइक यार More than us. मुझे मेरे को बस ये फील हुआ मेरे भी टाइम पे अनअकैडमी होता। किसको डोनेट करना चाहते हैं आप ये 10,00,000? I think instead of us let अनअकैडमी only give it to somebody, okay, या फिर अंडरप्रिविलेज्ड, या फिर you know top, हाँ ये सही है, अंडरप्रिविलेज्ड जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनकी एजुकेशन में हेल्प करने के लिए ये जो पैसा है वो काम आए, ये दोनों लोगों ने डिसाइड करके बताया। एक बार गिव इट अप फॉर क्रेजी एक्सवाईजी एवरीबॉडी, या गिव इट अप फॉर इंपैक्ट, गिव इट अप फॉर ट्रिगर्ड इंसान। Give it up for all the other influencers. Thank you so much, everybody, for joining me on such. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. कैसा लग रहा है फिर से हार के? हाँ, चलो हार के जीतने वाले को। बस बस हो गया तुम लोगों का। चलो चलो लड़ो लड़ो। चले guys. Guys, are you guys ready for a very nice, amazing dance performance? Is lined up for you. एक बार ताली बजा दो and welcome them on stage. Give it up. Yeah, yeah, yeah. Over to you guys. निराशा, खूब हताशा, मत सुनेंगी ये धुनेंगी, तो बढ़ता जा, बस करता जा, क्रैक करते जा,
लड़ते जा लड़ते जा, हिम्मत नहीं हार, सबको करके दिखा क्या, तेरा भाई तेरा दोस्त तुझसे बोल रहा, कर दिखा लड़के दिखा। Thank you so much. Guys, क्या इवेंट हुआ है आज का, एक बार गिव इट अप फॉर योरसेल्फ्स, तुम लोगों ने इतने अच्छे से इवेंट अटेंड किया, थैंक यू सो मच, गिव इट अप फॉर योरसेल्फ्स, पीछे वाले एवरीबॉडी या जितने भी लोग हमको लाइव देख रहे थे, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच अनअकैडमी फॉर होस्टिंग सच अ वंडरफुल इवेंट फॉर अस, थैंक यू सो मच एवरीबॉडी हु केम आउट, एवरीबॉडी हु वाज वॉचिंग लाइव, करण सर का थैंक यू, कार्तिक सर का थैंक यू, सानिया मैम, अनुपम मित्तल सर एंड ऑल द स्टूडेंट्स एंड एजुकेटर्स हु जॉइंड इट, ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम, बहुत मेहनत से पढ़ाई करो, मजे करो एंड एक बार लास्ट में वील ऑल से लेट्स क्रैक इट, ठीक है एक बार, सो लेट्स क्रैक इट, थैंक यू सो मच गाइज, गुड नाइट, थैंक यू सो मच, बाय।